Please let me know if in between if my voice breaks, then please let me know. So I hope आप लोगों को ये दिख रहा होगा PDF फाइल. So all of you can see this PDF file. Okay. So let's start with our first topic. Biocore mineral accretion technology. Okay. You can zoom this window if it is not visible. Then you can zoom this window. Okay. So Biocore mineral accretion technology. Biocore technology or mineral accretion technology is a method that applies safe, low voltage electrical currents through seawater, causing dissolved minerals to crystallize on steel structures. So basically, ये technology है किसके लिए? Biocore mineral accretion technology. Why? For which? Think it is meant for. So we'll see. So basically, ये coral reef के लिए है. पहले आपको मैं थोड़ा सा brief बता देता हूँ. ये coral reef के लिए. So as we know that that coral reefs are coral coral RWF reef. Coral reef is basically rich in biodiversity. So biodiversity काफी rich species होते हैं and they lives in the shallow seas. Okay, they can lives in the shallow seas or oceans at the bottom of the shallow seas or oceans. तो वहाँ पर ये रहते हैं coral reefs. It's a living organism and it resides on these corals. Corals basically क्या होते हैं that they are the mineral rich corals, obviously the mineral rich skeletons hote hain. Okay, and these skeletons or corals are depleting, ye kam ho rahe because with the passage of time and that is why Indian government have used this technology to increase the coral reef in our Indian waters. Okay, so ye technology use kar rahe, isme hota kya hai ki ek स्टील की एक तरह से स्क्रीन बेसिकली स्टील के एक पाइप्स वगैरह से कनेक्ट करके एक जाल सा होता है और उसको वाटर के नीचे उतारा जाता है एंड जो जो वाटर के नीचे बैठ जाते हैं वो जाके
एंड देन उसके ऊपर अंदर से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की जाती है. ओके, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की जाती है और उससे इलेक्ट्रिसिटी करंट से बेसिकली ये सारे जो मिनरल्स पे अट्रैक्ट होते हैं और फिर बेसिकली स्टील जो ग्रिड होती है, स्टील ग्रिड के साथ सारे मिनरल्स स्टिक हो जाते हैं. ओके, एंड देन जो बेसिकली जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं देन उनको फूड मिल जाता है. ओके, और उनके एक तरह से आर्टिफिशियल हम लोगों ने होम क्रिएट कर दिया, एक तरह से आर्टिफिशियल जो सारा जो नेचुरली अकर्ड होते हैं कोरल्स बेसिकली स्केलेटन्स. ओके, एंड दे वी क्रिएट दिस आर्टिफिशियल. ओके, सो इसके बारे में देखते हैं. सो बायोरॉक टेक्नोलॉजी और मिनरल एक्रीशन टेक्नोलॉजी इज ए मेथड दैट अप्लाइज सेफ लो वोल्टेज इलेक्ट्रिकल करंट्स थ्रू सी वाटर causing dissolved minerals to crystallize on steel structures that are lowered onto the seabed and are connected to power shores. So this steel grid is lowered to the at the bottom of the sea and then it still get passed so that the minerals can crystallize on these steel structures. So this technology is used for coral reef restoration. Okay, and minerals accumulated on steel structures make resemblance with the naturally created skeletons created by coral reef. ये हम artificially create कर रहे हैं, ये जो structures artificially create कर रहे हैं, that these structures have same kind of structures are there like these naturally occurred structures of coral reef. तो कुछ इसी तरह से imitate कर देते हैं structure को जो naturally occurring होता है. So coral reefs growing on these electrified artificial reefs tend to grow 3 to 4 times faster and survive much faster during disease outbreaks and other disturbances. Okay, so what we are saying that ye jo electrically electrified artificial jo reefs hai usko basically 3 to 4 times faster grow karte hain ye coral reefs. Okay, otherwise which we they are not growing because of the outbreak of the diseases. Okay, 3 to 4 times faster growth ho gayi hai inki because of using this structure. So this is a context that where this technology has been used. So technology ka first part ko naam yaad rakhna hai. Okay, ye technology ka naam yaad rakhna aap logo ko. Technology is a bioroc technology, isko bioroc technology bhi bol sakte ho aap log ya fir mineral accretion technology bhi bol sakte ho. Okay, so question will come on the bioroc technology. So bioroc ka matlab samjhna aap log ki coral reef ke upar hai. Okay, and you want to increase the number of coral reefs. बायोरॉक टेक्नोलॉजी और मिनरल एक्रीशन टेक्नोलॉजी. सो रिसेंटली जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया विद हेल्प फ्रॉम गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज अटेम्प्टिंग फॉर द फर्स्ट टाइम ए प्रोसेस टू रीस्टोर coral reefs in Gulf of Kutch. Okay, so Geological Survey of India and that is want to use this technology in the Gulf of Kutch. As we know that Gulf of Kutch is also the place where we can find the coral reefs. So these are the four places where in India where we can find coral reefs. So these places are, India has four major coral reef areas. The first area is the Andaman and Nicobar Islands. Andaman and Nicobar Islands. And second area is the Lakshadweep. Okay. Second area is the Lakshadweep. And third is the Gulf of Mannar. Gulf of Mannar. And fourth is the Gulf of Kutch. So these are the four famous areas of where we can find the coral reef. So ye bhi exam mein puche ja sakte hai, so that which of the following area or region do not have coral reefs or do have these coral reefs. So exam mein question aata hai. In fact Lakshadweep jo hai, Lakshadweep pura hi coral reef ka hi island hai. Okay, so isme basically ka coral reef milta hai Lakshadweep. So pura pura island jana jata hai coral reef ke liye, famous hai Lakshadweep. So Andaman Nicobar Islands, Lakshadweep and Gulf of Mannar and Gulf of Kutch, so these are the four regions where we can find coral reef. And this technology, bioroc technology or mineral accretion technology, used in the Gulf of Kutch to increase the coral reef. Okay, so we'll move ahead. Now we'll see the what are the threats. We'll see what are the threats to Indian coral reef. What are threats to Indian coral reef? So first threat is
physical damage or destruction due to mining, touching or removing the corals. So this is the first threat, that is a physical damage or destruction due to mining, touching or removing corals. So this is our first threat, that because of the use of mining or quarrying, results into the removing of corals, and that is the physical damage. And second is the overfishing. Overfishing can alter food web structure and cause cascading effect. So if we make overfishing, so that, because that acts as prey for the organisms living in the coral reefs. Okay. So that definitely, so that can cause the indirectly affect this coral reefs. So overfishing can also result in the decrease of this coral reefs. Okay. Our third point is coral harvesting for the aquarium, jewelry and other uses, that also reduces biodiversity. So coral harvesting, because these coral reefs are also used for the aquarium, as we know that it's a artificial this sea system, okay, which we can use for decoration. So coral harvesting, that means we are using coral for aquarium, jewelry or other uses, that also reduces this biodiversity, coral reefs. And the next threat to coral reefs, ye sab mains ke liye aapko likhne mein kaam aa sakta hai, okay, maybe a prelim mein ye question hai, so then definitely mains mein bhi immediately important ho sakta hai, that what is biotechnology and how it helps the coral reefs in India. Okay. So pollution due to sedimentation, nutrients, pathogens, toxic substances, trash and microplastics, so these things can also result in the depletion of the coral reef. Because of the sedimentation, nutrients, pathogens, toxic substances, trash and microplastics in the water. Now our next topic is the Green Credit Scheme. Green Credit Scheme, and this thing was also very much in news, and this question can be asked in prelim as well as mains, Green Credit Scheme. So you have to prepare it. So Forest Advisory Committee, FAC, that is a statutory body under the Ministry of Environment, Forest and Climate Change. So Forest Advisory Committee has approved the implementation of Green Credit Scheme. It allows forest to be traded as a commodity. Okay. This Forest Advisory Committee has started this scheme. This committee has a scheme start here, that is Green Credit Scheme. And this scheme can allow trade of the forest. But these are not the natural forest. Obviously, trade over, obviously it cannot be trade, cannot be happened with the natural forest. But that forest will be created by the, or you can say man-made forest. It's a man-made forest. So samajhte hain basically scheme hai kya aur ye kaise kaam karegi. So this scheme, that is Green Credit Scheme, allows the forest department to outsource one of its responsibilities of reforesting to non-government agencies. So basically, government is doing what they want. That government wanted to take the help of communities. Government communities can help. Legi. And in that, what will happen? That community will be asked to grow the forest on the barren land. That where the forest is not yet, the place is still empty. There, the community forest will grow. Kare. Okay. And then what? Then why this community will grow this forest, or what the benefits that community can get out of this forest? Okay, so we will see the whole process. Yahan par non government agency ka matlab ye hai that government will motivate these communities, okay, to grow this forest. The scheme allows agencies, yahan par agencies ka matlab kya ho sakta hai, that it could be private companies, village forest communities, identify land and begin growing plantations. It could be private company also that can grow the forest on the barren land. Okay, so isko basically hum log ne agency bola, it could be any agency, it could be a private company, or it could be a forest private
forest communities, village forest communities. So make sure that if you have any doubt, you can interrupt me in between. Okay, between आप लोगों में से doubt पूछ सकते हैं. If you have any kind of doubt. So आगे चलते हैं. So यहाँ पर आप समझ लो कि ये जो basically forest grow करने के लिए जो power दी गई है, तो जो agencies में है, that is private company, it could be village forest community. Sir, can you explain the term village forest community? Right, village forest community can be any community. It could be any self-help group. It could be a panchayat. Okay, it could be any community. मानो जिस village के आसपास भी कोई barren land पड़ी हुई है, तो वो पूरी पूरी community basically grow कर सकते हैं, पूरा village grow कर सकता है उसको. It could be any community. Or it could be a part of the village, कोई self-help group हो सकता है. So after 3 years, they would be eligible to be considered as compensatory forest land. If they get met the forest department's criteria. तो forest department ने एक criteria दिया कि हम लोगों को इतना forest चाहिए, और इतनी density चाहिए, इतना forest चाहिए, okay? इस particular land के ऊपर. And if this community or private company could able to grow that forest, okay? So after three years, this forest department will analyze whether this forest requires the match the requirements or not, okay? And if the forest grown matches the requirement, then forest department will give them compensatory forest land. That means utni land inko dobara aur mil jayegi, aur jo wo inka jo forest hai unko inko basically benefits milenge, okay? Revenue sharing milegi community. In fact, maximum revenue community ke paas hi hoga. Jo bhi forest ka aage sale karenge, ye log sell karenge, wo sara benefits in community ko milega. Uske alawa inko utni land aur mil jayegi, okay, to grow further forests. Okay. 3 saal tak inko basically forest ko grow karna hai. After that, forest department will make an analysis. An industry needing forest land could then approach the agency. Abhi dekho, ye jo agency thi, ye could be community or private company jisne forest grow kiya 3 saal tak. तो कोई भी इंडस्ट्री जिसको फॉरेस्ट चाहिए, कुड बी एनी फर्नीचर मेकिंग इंडस्ट्री, ओके, तो जिसको फॉरेस्ट की जरूरत पड़ती है, कुड बी पेपर मेकिंग इंडस्ट्री, पल्प एंड पेपर इंडस्ट्री, ओके, सो दे कैन अप्रोच दिस एजेंसी एंड पे इट फॉर पार्सल्स ऑफ सच फॉरेस्टेड लैंड. उनको बेसिकली अर्निंग होगी कम्युनिटी को, एंड दिस वुड देन बी ट्रांसफर टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. ये इनको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को ट्रांसफर कर दी जाएगी ये लैंड, ओके, एंड बी रिकॉर्डेड एज फॉरेस्ट लैंड, और फॉरेस्ट लैंड को की तरह इसको ट्रीट किया जाएगा, ओके, बट दे विल गेट रिवेन्यू, दिस पीपल विल गेट रिवेन्यू. नाउ द पार्टिसिपेटिंग एजेंसी इज फ्री टू ट्रेड इट्स एसेट्स दैट इज प्लांटेशन इन पार्सल्स विद प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट्स हु नीड फॉरेस्ट लैंड. सो बेसिकली दिस एजेंसी विच वी आर टॉकिंग अबाउट प्राइवेट कंपनी और कम्युनिटी कैन फ्रीली ट्रेड, किसी को भी ये बेच सकते हैं अपने फॉरेस्ट एसेट्स जो भी उन्होंने ग्रो किए हैं, ओके, फॉर द अर्निंग ऑफ रेवेन्यू. तो सिर्फ इसके लिए हम करना क्या चाह रहे हैं, इससे एक तरफ तो आप देखो जो कम्युनिटी है उसको बेसिकली हेल्प मिलेगी, एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ अर्निंग मिलेगा. जो हम बोलते हैं कि दैट वी वॉन्ट टू डबल द फार्मर्स इनकम, फार्मर्स इनकम डबल करना चाहते हैं, सो दैट विल ऑल्सो दैट थिंग ऑल्सो कैन हैपन. Because the community will get extra income. Apart from that, because industries also want the forest resources, so it will also save our natural forest. So our natural forest will save us. And apart from that, उनकी जो requirement industries की वो भी पूरी हो सकेगी. So 3 things we can do simultaneously by making this scheme, that's credit, this green credit scheme. Okay. So what is the significance now? So FAC, Forest Advisory Committee, that is a statutory body, as I told you, that Forest Advisory Committee believes that such a scheme will encourage plantation by individuals outside the forest land, okay, and will help meeting international commitments with the sustainable development goals and national determined contributions. So as under Paris climate, yes, I gave you one homework that आप लोग पेरिस क्लाइमेट के टारगेट पर क्या आना, एनीबडी इज रेट, जो पेरिस क्लाइमेट मीटिंग हुई थी उसके जो टारगेट्स थे नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस वो क्या थे? यस, ये मैंने कल नहीं दिया था, वो पहले दिया था, ये होमवर्क व्हेन वी वर डिस्कसिंग द एनवायरनमेंट.
इसने क्या किया है? ठीक है, इसको भी दोबारा से फिर नोट कर लो होमवर्क को। सर ये टेलीग्राम पे सेंड किया था मैंने, बट एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है टारगेट क्या थे। ओके, तो आप कल इसको होमवर्क को नोट कर लो, सबके लिए, सब लोग के लिए कह रहा हूँ मैं ये। तो इसको होमवर्क नोट कर लो और ये क्या कर कहना कि व्हाट आर द नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस टारगेट अंडर द पेरिस क्लाइमेट समिट। सारी कंट्रीज ने प्लेज लिया था कि हम लोगों ने इतना टारगेट रखना है बेसिकली टिल 2030 we will reduce the carbon emission as well as we will grow the forest, okay, and the carbon sinking. तो वो सारे टारगेट्स आप लोगों को देख कराने हैं। इनफैक्ट रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज के भी टारगेट इन्होंने लिए थे गवर्नमेंट ने सब। इनफैक्ट वी हैव क्लाइमेट एक्शन प्लान ऑल्सो एंड उसमें 8 मिशंस हैं। तो हालांकि अब सिर्फ इतना एटलीस्ट आपको इतना याद रखना है नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस ये जो टारगेट लिए थे उनकी क्लास में आप लोग बताना, खुद से बताना जब पूछू नहीं तो भी बताना। The scheme will, so first of all, it will increase, it will help for the sustainable development, to achieve the sustainable development goals, SDG, okay, and our national development contributions target. Exam mein simple question bhi aa sakta hai, khaskar jo RSI ya PCS exam mein simple question bhi aa jate hain, what is national development contributions targets, and under which international convention this targets has been signed, okay. So obviously, you can... answer will be UNFCC, United Nations Framework for Climate Change, okay, Convention on Climate Change, so UNFCCC, okay. So ye simple question bhi aata hai, uske alawa ye targets bhi puch sakte hai ki targets kon kon se hain, okay, and what is the mains bhi aayega to usme ye bhi aa jayega ki what is the performance, India is able to achieve these targets or not. The mains pe aayega to is tarah se bhi question aa sakta hai. So first of all, that it helps us to achieve the sustainable development goals. Okay. And the second thing is that scheme will contribute towards Green India Mission, government's initiative to combat climate change. So government also made a Green India Mission that we want to increase our forest and tree cover, and we want to increase our carbon sinking. Okay. कार्बन सिंकिंग का मतलब ये है जो भी कार्बन इमिशन हो रहे हैं उसको बेसिकली हम लोग सिंक कर सके, हम लोग अर्थ पे रोक सकते हैं। अर्थ पर कैसे रोक सकते हैं हम लोग कार्बन को? ऑब्वियसली बाय ग्रोइंग ट्रीज और फॉरेस्ट। उसको ग्रो करने के बाद वो फॉरेस्ट और ट्री बेसिकली कार्बन को सिंक कर सकते हैं, दे कैन कंज्यूम दैट कार्बन। इट विल ऑल्सो प्रोवाइड कंपनीज द रिक्वायर्ड फॉरेस्ट एसेट्स। ओके, सो कंपनीज को भी इससे फायदा होगा, दे कैन गेट द फॉरेस्ट एसेट्स। Now, what is Forest Advisory Committee? इस कोर की क्वेश्चन आ सकता है। It is a statutory body which considers question on the diversion of forest land for non-forest uses. So this basically FAC, Forest Advisory Committee, decides on the question of forest land for non-forest uses. So whether the forest land can be used for non-forest or not, such as mining, industrial projects, townships, and advises the government on the issue of granting forest clearances. Okay. FAC of MOEF and CC. Okay, so this FAC is basically the part of the MOEF and CC. This is a Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Surface is the body under this ministry only, and it's contributed under the Forest Conservation Act 1980. So this surface works under or constituted under the Forest Conservation Act 1980. Introduction of African cheetahs to India. Okay, next our issue is the introduction of African cheetahs to India. It was also very much news. The question can be asked. So what it is, we'll see. The Supreme Court in January 2020, because there was an issue that because cheetahs are extinct from India before many years, okay, I mean, I think maybe 20-30 years ho chuke abhi cheetahs ko extinct hue India se. So there is no cheetah in India, although cheetah was an indigenous species of India. India ka hi tha cheetah,
डेफिनेटली इंडिया से बाहर और भी कंट्रीज में था. सो व्हाट आई एम सेइंग, बट यस ये क्वेश्चन भी आते हैं, इस तरह क्वेश्चन भी आते हैं दैट विच ऑफ द फ्लोइंग एनिमल इज नॉट इंडिजिनस टू इंडिया. इस तरह क्वेश्चन आया हुआ है या नेटिव ऑफ इंडिया, कौन सा ऐसे इनमें से एनिमल है जो कि इंडिया का नेटिव नहीं है या जो इंडिया का नेटिव है, इस तरह क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, रेलवे में क्वेश्चन आ चुके. सो ये याद रखना कि चीता कान से ही हो गया दैट इट्स इंडिजिनस और नेटिव टू इंडिया, ये इंडिया का ही है चीता. बट दैट्स अ डिफरेंट थिंग दैट राइट नाउ देयर इज नो चीता इन इंडिया. ओके, एंड दैट इज व्हाई इंडिया में चीता है बट जू में है. ओके, नेचुरली अकर चीता नहीं, जू में तो डेफिनेटली हमारे पास है चीता, बट नेचुरली अकरिंग नेशनल पार्क में या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में चीता नहीं. ओके, सो व्हाट इंडिया वांट टू डू दैट इंडिया वांट टू इंपोर्ट द वाइल्ड चीता फ्रॉम अफ्रीका. अफ्रीका से बेसिकली इंपोर्ट करना चाहते हैं हम लोग चीता को, और किसी अपने एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हम डालेंगे. इनफैक्ट पुनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में डालने वाले हैं चीता को. एंड देयर वाज इशू एंड देयर वाज अ डिबेट, देयर वाज अ क्रिटिसिज्म फ्रॉम द एनवायरमेंटलिस्ट्स दैट यू आर इंपोर्टिंग द चीतास and obviously it will be exotic species. जो हम बाहर से कोई foreign species basically अपने call करते हैं that can harmful for our native species. So because ये foreign species होगी एक तरह की, because it's a African cheetah, so it can be harmful. ये national park में sanctuary में रहेगा तो definitely it can be harmful for other species. So that is why this thing was challenged in court. And the Supreme Court in January 2020 allowed the central government to introduce the African cheetah to a suitable habitat in India. So, Supreme Court gave the decision in the favor of government. With India's own cheetahs vanishing, a plea for this had been filed by the National Tiger Conservation Authority (NTCA) seeking permission to introduce the African cheetah from Namibia. So, this National Tiger Conservation Authority (NTCA) sought permission to introduce the African cheetah from Namibia. Namibia is an African country, so from where we want to import the cheetah. So cheetah ko rakha kahan hai, kahan par jayega? The cheetah will be introduced in the Palpur Kuno Sanctuary in Madhya Pradesh. Isko sirf Kuno bhi bolte hain. It could be called the Palpur Kuno or Kuno Wildlife Sanctuary in Madhya Pradesh. It's a now national park also. Kuno is a national park also in Madhya Pradesh. अभी चीता की स्टेटस क्या है कि IUCN रेड लिस्ट में चीता का स्टेटस क्या है, सो ध्यान से समझ लेना आप लोग, ट्रिकी क्वेश्चन है. ओवरऑल चीता IUCN रेड लिस्ट में बेसिकली वल्नरेबल कैटेगरी में आता है. ओके, हमने तीन कैटेगरी पढ़ी थी, द थ्री कैटेगरीज ऑफ थ्रेट, दिस थ्रेट. ओके, थ्रेट में तीन कैटेगरीज आती है, वन इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड, सेकेंड इज द एंडेंजर्ड, and third is the vulnerable. So these three categories can be called as the threatened category. Okay, in total 8 categories padhi thi. So anybody can recall what are those 8 categories? Under the IUCN red list. Anybody? So first category was extinct. Extinct. Yes. Extinct in wild. Right. Critically endangered. Mm-hmm. Endangered. Mm-hmm. Vulnerable. Right. Lower risk or data insufficient, not evaluated. Okay. ये 8 categories. Okay. So what we are saying that जो पहली दो categories की extinct है, extinct का मतलब हमें कोई doubt नहीं है ये animal अभी species ये नहीं है अभी. Okay, it could be plant species, it could be animal species, हमें कोई doubt नहीं है. There is no further doubt that this अभी recently एक animal extinct हुआ है. Okay, it was अभी पढ़ेंगे हम लोग इसी class में पढ़ने वाले हैं. It was 200 million years old, Jurassic age का एक species था. Okay, and वो भी नहीं है, China में basically था वो species, वो भी नहीं है, तो उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे. Okay. एक काइंड ऑफ फिश थी. ओके, फिश थी, सो इट्स नो मोर, सो दैट्स इन एक्सटिंक्ट कैटेगरी. ओके, तो इस तरह से जो एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड है, इसका मतलब क्या है कि वी हैव नॉट सीन दैट एनिमल फॉर वेरी लॉन्ग पीरियड, हमें काफी टाइम से उसको नहीं देखा है, बट इट कुड बी देयर. ओके, तो मैं थोड़ा सा डाउट है अभी, ऑल्दो वी आर नॉट सीइंग दैट स्पीशीज फॉर मेनी इयर्स. ओके, बट वी हैव जस्ट स्टिल वी हैव अ डाउट दैट मे बी कोई एक बच्चा हो स्पीशीज. ओके, बट इन क्रिटिकल एंडेंजर्ड की स्पीशीज हैं, हम जानते हैं स्पीशीज हैं, बट दे आर वेरी देयर गोइंग टू दिस गोइंग टू एक्सटिंक्ट इन फ्यूचर. ओके, इसलिए उनको कंजर्व की जरूरत है. एंडेंजर्ड अगेन
critically endangered area, like in yes, threatened area, okay. Then vulnerable, and then as we said that lower categories, okay, that lower risk, etc. So the three categories are critically endangered, endangered, and vulnerable. These are the three categories which are come under the category of threatening. Okay. So this cheetah is threatened, obviously, but it is in the vulnerable category, not endangered or critically endangered. So ये बात जो हम कह रहे हैं IUCN list में vulnerable, that means overall cheetah पूरे world over यदि देखें तो cheetah vulnerable category में, ये पूरा world over देखें, okay? And cheetah is the fastest land animal, सबसे ज्यादा भाग सकता है ये land animal है, सबसे fastest land animal है cheetah. In 1952 the cheetah was officially declared extinct from India. So 1952 में ये India से extinct हो गया था, okay, cheetah. And the scientists are considering cheetahs to put in the category of endangered. तो इसको endangered category में डालने की सोच रहे हैं scientists, क्योंकि इसका नंबर काफी कम हो गया है. Maybe अभी आने वाले time में इसको endangered पे डाल दिया जाए. But till now, right now, this is under the vulnerable category. अब इसमें क्या चीज़ है? इसमें question कैसे आपको confuse कर सकता है? अभी आप समझिए इसको. यदि question में ये आता है कि that northern African cheetahs और Asiatic cheetahs, तो याद रखना कि नॉर्थन अफ्रीकन चीतास और एशियाटिक चीतास आर कंसीडर्ड एज क्रिटिकली एंडेंजर्ड. दोबारा से रिकॉल करवाता हूं हम लोगों को कैसे एग्जाम में आपको ट्रिकी क्वेश्चंस आ सकते हैं. सबसे पहले तो इंडिया में यदि बात करें, इंडियन चीतास आर एक्सटिंक्ट, ओके, दीज आर एक्सटिंक्ट. इंडिया में चीतास नहीं है, वी आर इम्पोर्टिंग चीतास, एंड हमें कोई डाउट भी नहीं है कि इंडिया में कोई चीता है या नहीं है. दैट मीन्स दीज आर कंप्लीटली वाइप्ड आउट, चीतास आर कंप्लीटली वाइप्ड आउट फ्रॉम इंडिया. So the India context में पूछा जाता है, then answer will be extinct. यदि question पूछा जाता है North African, Asiatic cheetahs और North African cheetahs, ये दोनों को मिला के पूछा जाता है, then these cheetahs are critically endangered. और यदि overall एक ऐसे general statement आते हैं कि cheetahs under IUCN at least are, that will answer your answer will be vulnerable. ये तीनों चीजें याद करना आपको. So this Palpur Kuno Sanctuary, जिसमें ये चीता लाया जा रहा है, was declared national park in 2018. So that will be also important because recently इस sanctuary को national park भी बोला गया है. Okay, Palpur Kuno Sanctuary was declared national park in 2018. इसका मतलब क्या हुआ? Sanctuary को national park बना दिया गया. इसका मतलब क्या हुआ? Analysis. More level of protection. ऐसा बोल सकते हैं, बोली गई. That means because we know that in national park there is no human interference. National park में human interference नहीं हो सकता, हम सब चीज़ पढ़ चुके environment में, okay? And wildlife sanctuary में थोड़ा सा फिर भी repeat दे दिया जाती है that some man-made activities are allowed in wildlife sanctuaries. But in national park, no, this man-made activities are allowed. But in biosphere reserve some more man-made activities are allowed. So there is protection level basically. So national park ke disko bana diya gaya, that means that no human activity is now allowed in this sanctuary. Puno. So ye bhi exam mein important hai iske liye. Puno is a sanctuary as well as national park. Most of the inhabitants in this forest are Saharia tribal people. So which tribe lives in this national park or sanctuary? That is Saharia. Sahari. So ye bhi yaad rakhna aap log. That this area is lived by the Saharia tribal people. So our next topic of discussion is the Archean discovered in Sambar Lake. So ye Sambar Lake mein ye Archean mile hain. So one is, what is this Archean or Archaea? We will see. Archaea are the most primitive group of life forms. They are microorganisms that are similar to bacteria but not the same as bacteria. So archaea are the most primitive group of life forms. They are microorganisms that are similar to bacteria but not the same as bacteria. So ek tarah se microorganisms hi hain archaea, okay, and they are primitive group. Primitive group means that yadi hum evolution dekhe life form ka, so pehle unicellular basically organisms bane the. So archaea usi tarah ka ek organism hai, it's very primitive organism, okay, archaea. बैक्टीरिया की तरह होता है बट ये बैक्टीरिया है नहीं. रिसेंटली इट वाज डिस्कवर्ड इन सांबर लेक. ये सांबर लेक में मिले हैं, ये काफी प्रिमिटिव है, ओके, काफी पुराने हैं ये. आर्कियन हैज बीन नेम्ड एज नटूरियल बसवार उपे, ये इसका नाम है बेसिकली.
Natrial, NATRIALBESWRUPIA. This is the name of this. Okay. इसका नाम ये देखो बीच में एक स्वरूप पड़ा हुआ यहाँ पर SWARUP स्वरूप. ओके ये बेसिकली एक जो हमारे डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी की जो सेक्रेटरी है उनका नाम है डॉक्टर रेणु स्वरूप. डॉक्टर रेणु स्वरूप के नाम से ही इसका नाम पड़ा हुआ है. ओके ये पूरा नाम याद करने की जरूरत नहीं है, ये स्पेलिंग याद करने की जरूरत नहीं है. आप लोगों को एग्जाम में ये देखना कि इस तरह यदि कुछ आते हैं नाम बीच में स्वरूप दिख जाता है आप लोगों के समझ में आना चाहिए आप लोगों को कि ये डॉक्टर रेणु स्वरूप के नाम पर रखा गया था और दिस इज आर्किया. ओके रेणु डॉक्टर रेणु स्वरूप शी इज सेक्रेटरी अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. तो भी देखते हैं कि आर्किया का मतलब क्या है, ये क्या इसके लिए काम करता है, व्हाट इट्स सिग्निफिकेंस. इसमें देखो आप लोग तो दिस आर्किया आर स्लो ग्रोइंग ऑर्गेनिजम्स एंड आर आल्सो प्रेजेंट इन द ह्यूमन गट. सो ये ह्यूमन बीइंग्स में भी प्रेजेंट होते हैं, हमारे इंटेस्टाइन में भी आर्कियाज होते हैं एंड हैव ए पोटेंशियल रिलेशनशिप विद ह्यूमन हेल्थ. और ह्यूमन हेल्थ के साथ इसकी पोटेंशियल रिलेशनशिप है. वेरी लिटिल इज नोन अबाउट आर्किया एंड इट्स रोल एंड बिहेवियर इन ह्यूमन हेल्थ. तो भी काफी रिसर्च करने की जरूरत है अभी आर्किया के ऊपर, दैट व्हाट काइंड ऑफ बिहेवियर इट पुट फॉर द ह्यूमन हेल्थ. सो दे आर नोन फॉर प्रोड्यूसिंग एंटी माइक्रोबियल, एक तरह से बैक्टीरिया को मारने का काम भी इसलिए करते हैं. सो दे आर नोन फॉर प्रोड्यूसिंग एंटी माइक्रोबियल मॉलिक्यूल्स. दे आर प्रोड्यूसिंग द एंटी माइक्रोबियल मॉलिक्यूल्स एंड द एंटी ऑक्सीडेंट एक्टिविटीज विद एप्लीकेशन in eco-friendly wastewater treatment plant. So that this Arkes can also be used in the wastewater treatment plant. And they have some linkages with the human health also. Okay. And that is why these Arkes are important. These, as we know that abhi hum ye Arkes mile kahan par hai, Sambar Lake. And Sambar Lake, it is in Rajasthan. And it's a saline lake. It's a saline lake. It's been basically, as we know, that it is near Jaipur, Ajmer mein hai ye. And these organisms, basically like archaeas, can thrive in extreme habitats. So extreme habitat mein survive kar sakte hain, thrive kar sakte hain. As we know that Sambar is a saline lake, aur ye salt mein bhi iska matlab salt mein bhi reh sakte hain, salty water mein bhi ye reh sakte hain. Such as hot springs, cold deserts. And hypersaline lakes. So, यहाँ पर ये extreme conditions में भी thrive कर सकते हैं. Hence, archaea are extremely difficult to culture due to challenges in providing natural conditions in a laboratory setting. So, archaea को laboratory में culture करना बहुत मुश्किल है. इतना समझ लीजिए आप तो archaea को reproduce करना चाहते हैं laboratory में for further research or for use in the wastewater treatment plant. So, it's very difficult to produce this archaea in the laboratories. Why? Because these organisms thrives in the extreme conditions. So getting these extreme conditions in the laboratory is a little difficult. The Sambar Lake in Rajasthan is India's largest inland salt lake. So Rajasthan ki ya India ki sabse badi salt lake hai Sambar Lake. Okay. And halophiles. These archaeas are also halophiles. H-A-L-O-P-H-I-L-E-S. Halophiles. What is the meaning of halophiles? That microorganisms that grow well in the presence of salt concentrations so that they inhibit the growth of most other microbes. यदि आर्किया यदि यहाँ पर बहुत ज्यादा है तो दूसरे वो जो जितने भी microbes हैं उनकी growth को basically वो inhibit कर देगा, इसको रोक देगा उनकी growth को. Okay. So these kind of species are called halophiles. So archaea is a one kind of halophile also. So next topic is the Chinese पैडल फिश गोज एक्सटिंक्ट. मैं आप लोगों को बात कर रहा था कि दैट ये चाइनीज एक स्पीशीज है जो कि अभी एक्सटिंक्ट हो चुकी है. पैडल फिश. सो विल सी व्हाट इज दिस. सो इट इज अ स्पीशीज मेजरिंग अप टू 7 meters इन लेंथ. ये 7 meters लेंथ की एक स्पीशीज थी पैडल फिश विच इज नॉट लेस. इट्स वेरी लार्ज स्पीशीज पैडल फिश 7 meters हाई लेंथ. So dating back from 200 million years ago, it's a Jurassic age, and swimming the freshwater rivers. So, ये freshwater rivers में रहती है paddle fish China की. When dinosaurs ruled the earth,
its ancestral home was the Yangtze River. This Yangtze River is in China, and paddle fish's ancestral home was in this river only, freshwater river. It's a freshwater river. So reason for extinction. So what? Why this paddle fish gets extinct? Reasons are, first of all, overfishing, habitat fragmentation. What is the meaning of habitat fragmentation? We have already seen. Yes, anybody? What is the meaning of habitat fragmentation? आप लोगों को याद होगा कि जब हम एनवायरमेंट पढ़ रहे थे तब मैंने आप लोगों को बताया था कि दैट व्हाट आर द रीजंस ऑफ डिक्रीज इन द बायोडाइवर्सिटी. उसमें हमने तीन चार चीजें देखी थी कि बायोडाइवर्सिटी क्यों कम हो रही है. एक रीजन हमने ये देखा था कि दैट द यूज ऑफ एक्सोटिक स्पीशीज एंड डिफॉरेस्टेशन, ये भी था. उसमें था हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन. हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन के कारण भी बायोडाइवर्सिटी कम हो रही है, ये हम एनवायरमेंट में पढ़ चुके हैं. और मैंने आपको ये भी बताया था कि एग्जैक्टली यही क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ चुका है, तो सिंपल क्वेश्चन. और ये मैंने आप लोगों को नोट्स में लिखवा चुका हूँ कि व्हाट आर द रीजन दैट और बायोडाइवर्सिटी गेट्स डिप्लीटिंग. ओके, सो वन ऑफ द रीजन इज द हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन. सो नाउ प्लीज रिकॉल इट, व्हाट इज हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन. हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन मींस इन व्हिच लार्ज हैबिटेट्स गेट डिवाइडेड इनटू स्मॉलर हैबिटेट्स. राइट, सो ये डेफिनेशन है जो इन्होंने बताई है. That case, क्या होता है जो लार्ज हैबिटेट होता है उसमें क्या होता है कि उसमें कुछ पार्क है, बेसिक जैसे मान लो फर्ज करो एक नेचुरल पार्क है, नेचुरल पार्क है, आपने कुछ उसमें एरिया में हम लोगों ने क्रॉप लेने लग गए, उसमें एग्रीकल्चर करने लगे कुछ एरिया में. दैट मीन्स वो जो और बीच में बाकी वो पूरा नेचुरल पार्क वैसे वैसा पड़ा हुआ है, कुछ एरिया उसका हम लोग यूज करने लगे कमर्शियल पर्पज के लिए या कुछ और पर्पज के लिए. ओके, दैट मीन्स हमने उस हैबिटेट को फ्रेगमेंटेड कर दिया. ओके, और भी वो जो हैबिटेट पहले बड़ा था वो थोड़ा सा छोटा हो गया. दैट इज द मीनिंग ऑफ द हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन. तो सब चीज याद रखो. और ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं एनवायरमेंट में डेफिनेटली. और ये सिंपल क्वेश्चन आपके एग्जाम में, सिंपल क्वेश्चन. हम लोग सोचते हैं ये क्वेश्चन कहाँ से आ गए एनवायरमेंट के. दिस अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. दिस ऑल क्वेश्चंस आर टेकन फ्रॉम द एनसीईआरटी. सो रीजंस फॉर एक्सटिंक्शन इज दिस. थर्ड रीजन इज द डैम बिल्डिंग. बिकॉज दिस डैम बिल्डिंग ऑल्सो दिस फिशेज गेट डिप्लीटेड. इश्यू ऑफ नेडिया थ्रूथ आईलैंड. ओके, अभी हम देखते हैं कि व्हाट इज दिस इशू. आई थिंक ये आप लोगों ने पढ़ रखा होगा द हिंदू में, ये कंसिस्टेंटली ये इशू आया है कंसिस्टेंटली. इनफैक्ट सेकंड और थर्ड पे जो साउथ इंडिया के जो उसमें न्यूज आती थी उसमें काफी आया है, मराडू आइलैंड और दिस नेडिया थ्रूथ आइलैंड और दिस सी आर जेट रूल्स. और ये सब क्वेश्चन, ये सब चीज इतनी आई है इस पर न्यूज पेपर में थ्रू आउट द ईयर. ओके, कि आई एक्सपेक्ट कि इसको मे भी क्वेश्चन आ जाए. ओके, इस साल प्रीलिम में, इसलिए इसको हम लोग क्लास में अलग अलग की जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं हमारे, उन्होंने डेफिनेटली ये सब चीज़ें की हुई हैं जिसको आप लोग क्लास पढ़ते थे हम लोग ऑब्वियसली कंटिन्यूसली. बट स्टिल आई वांट टू डिस्कस इट इन दिस क्लास आल्सो. सो दिस नेडिया थ्रूथु इज अ स्मॉल आइलैंड इन द बैक वाटर्स ऑफ एल्फूजा इन केरला. सो एल्फूजा इज अ डिस्ट्रिक्ट दैट इज इन केरला. सो वहाँ पर जो बैक वाटर है, सो वहाँ पर ये आइलैंड मिलता है नेडिया थ्रूथु, स्मॉल आइलैंड. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ बैक वाटर? ये भी चीज हम लोग कई दफा कर चुके हैं बैक वाटर. और ये सब चीज क्या है, ये ज्योग्राफी में पढ़ चुके हैं हम लोग. सो बैक वाटर एज वी नो दैट In some places, the sea water gets recedes. Sea water इधर आने लग जाता है और जो rivers हैं, जैसे मतलब estuaries हैं, तो वो basically sea की तरफ जा रही होती है और sea का पानी वापस से retreat हो रहा होता है. तो दोनों जो water merge करते हैं तो होता है ऐसा कि वो जो water को थोड़ा सा brackish होता है, means थोड़ा सा saline होता है थोड़ा सा water. Okay? तो उसमें क्या होता है कि that water gets water doesn't move. एक lake की तरह लगता है. Okay? वो पूरा पूरा water एक lake की तरह लगता है. ओके, उसको बेसिकली बैक वाटर बोलते हैं. और वहां पर काफी बोट रेसिंग वगैरह भी होती है केरला में, और उन बोट का स्पेसिफिक नेम भी है और ये हिंदू को न्यूज़ में ये सब चीज आती रहती है. ओके, तो उन वाटर को वो बैक वाटर बोलते हैं.
बैकवाटर इसलिए बोला जाता है कि जो सी वाटर है थोड़ा सा रिसाइड करके वो लैंड की तरफ आ रहा होता है एंड दैट इज वाई इट्स कॉल्ड बैकवाटर. सो द सुप्रीम कोर्ट अपहेल्ड द केरला हाई कोर्ट ऑर्डर टू डिमोलिश 59 विलास एंड अदर कंस्ट्रक्शन ऑन द आईलैंड. सो ये आईलैंड था नेडिया थ्रुतु और जहाँ पर बहुत सारे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज हो रही थी, काफी रेजिडेंशियल विलास भी बने वहां पर और भी बहुत सारे कंस्ट्रक्शन बने होटल्स एक्सेट्रा. सो बिकॉज these kind of constructions were against the environmental rules like CRZ rules, coastal regulation zones rules, जिसको हम बात करी थी हम लोगों ने last class में. So that is why the Supreme Court or High Court gave verdict against these construction at this island. Okay? And you know, ये 59 जो villas आप लोगों ने खड़े किए सारे के सारे तोड़ दो, फिर demolish कर दो. That was the verdict. The villas are constructed in the Vembanad backwaters. So backwaters कई तरह के Vembanad lake आप लोगों ने सुना होगा. Vembanad it's a saline lake. Okay. Lagoon lake इसको बोला जा सकता है. It's a backwater. Okay. It's backwater also. And it's a Ramsar site also. It's a wetland also. Vembanad is a wetland also. Okay. It's a Ramsar site. So this Nediyatheruthu is among the 7 tiny islands in the Vembanad backwaters. Vembanad backwaters mein kafi chote chote islands hain. Isme jo 7 islands hain unme se ek island ye hai basically. This Nediyatheruthu. The villas were built violating the CRZ EIA notification number 6, Kerala Conservation of Paddy Land and Wetland Act 28 and Wetland Conservation Amendment Rules 2010. So sare ke sare jitne bhi rules hain sabko violate kar rahe hain ye jo villas banaye gaye the. So we'll see the CRZ rules 2018. जिसको मेरे को लग रहा है इसका क्वेश्चन आ जाएगा. CRZ rules 2018 जो पहले भी हमने बात की इसके ऊपर. So this mandates this villas are also violating the CRZ rules. ये काफी न्यूज़ पे था इसलिए हम इसको separately थोड़ा सा देख रहे हैं अभी. It mandates no development zone of 20 meter of all islands close the mainland coast and for all backwater islands in the mainland area. जो मेनलैंड कोर्स से 20 मीटर तक शोर लाइन से 20 मीटर तक कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए. उसी तरह से कोई बैकवाटर है और उसके आइलैंड्स हैं वहां पर भी मेनलैंड में ऑब्वियसली सो वहां पर भी कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता 20 मीटर तक. ओके. एंड जो CRZ-3 है दिस इज CRZ-3 रूल्स एंड फॉर रूरल एरियाज उसको भी दो पार्ट डिवाइड किया गया CRZ-3A, 3B. ओके. सो ये एग्जाम में आज सबके चीजें इसके वजह से आप स्टैंडर्ड्स देख लो. CRZ-3A, 3B का मतलब क्या है. CRZ-3A का मतलब ये है, ध्यान से समझ लेना क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आ सकता है इस बार. CRZ-3A, 3B को CRZ-3A मीन्स दोज विलेजेस दोनों रूरल एरियाज के लिए. सबसे पहले 3A, 3B दोनों रूल्स रूरल एरियाज के लिए. 3A का मतलब क्या है. इट टॉक्स अबाउट दोज एरियाज दोज रूरल एरियाज वेयर पॉपुलेशन डेंसिटी इज वेरी हाई. And how we can define this high population density? We can define by that population density is more than 2,161 per square kilometer. Okay? या तो इतनी density से ज़्यादा, then that area will be considered in this category, CRZ-3A. That means these are the high population density areas. So इस तरह के areas में 50 meter तक high tide line से HTL से 50 meter तक कोई भी construction नहीं हो सकता. उस एरिया को बोलते हैं नो डेवलपमेंट जोन. ओके. फॉर CRZ-3A व्हिच इज अ एरिया ऑफ रूरल व्हिच इज अ रूरल एरिया हैविंग हाई पॉपुलेशन डेंसिटी दैट मींस पॉपुलेशन डेंसिटी मोर देन दिस 2161 पर स्क्वायर किलोमीटर देयर कैन नॉट बी हैव एनी कंस्ट्रक्शन अप टू 50 मीटर फ्रॉम द हाई टाइड लाइन HTL एज अगेंस्ट द 200 मीटर स्टिपुलेटेड अर्लियर. पहले ये 2018 से पहले ये जो लिमिट थी वो ज्यादा थी 200 मीटर थी. अभी ये 50 मीटर कर दिया है लिमिट. ओके. नए रूल्स ने एज आई टोल्ड यू दैट दीस रूल्स आर रिलैक्स्ड इन दिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट. गवर्नमेंट ने आने के बाद ये रूल काफी रिलैक्स किए हैं. थोड़ा सा आपको थोड़ा सा सरप्राइज होगा जो मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर बाद में. CRZ-3B देखते हैं हम लोग. तो ये तो वो जो एरिया थे जहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी से ज्यादा है और ये वो एरिया जिसकी पॉपुलेशन डेंसिटी से कम है. That means these are the less denser areas. CRZ-3B are the rural areas with population density below 2,161 per square kilometer. So these areas have less population density. So in these kind of areas, there is no development zone extending up to 200 meters. CRZ-3B के लिए basically
जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी कम है तो वहां पर 200 मीटर तक कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता, बाकी जगह पर कंस्ट्रक्शन हो सकता है। 200 मीटर इज मेजर फ्रॉम द एसटीएल हाई टाइड लाइन। सो दिस पॉपुलेशन फिगर इज टेकन एज पर द 2011 सेंसस। तो जो मराडू जो अपार्टमेंट्स थे, मराडू अपार्टमेंट जो थे इस आइलैंड के ऊपर, इन अपार्टमेंट्स का नाम है मराडू अपार्टमेंट्स, आर वायलेटिव ऑफ CRZ 3rd A rules as construction happened within 50 meter range from the STA. So ये जो high density population density regions थे, मराडू अपार्टमेंट्स वहाँ पर बने थे, तो उनके जो बेसिक कंस्ट्रक्शन हुआ था वो 50 मीटर के अंदर ही हुआ था, दैट मीन विच इज रिस्ट्रिक्टेड अंडर द CRZ 3rd A। अभी सरप्राइज वाली बात ये है कि दैट अभी नए रूल्स, नया नोटिफिकेशन आ गया केरला गवर्नमेंट की तरफ से, और वो लोग इस रूल को रिलैक्स करके 20 मीटर करना चाह रहे हैं अभी यहाँ पर। इसका मतलब ये कंस्ट्रक्शन तो हो गया है, ओके, एंड विद द रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट मतलब बैक डेट से लागू होगा ये जो नोटिफिकेशन बेसिकली आ रहा है, ओके। सो यू कैन थिंक ऑफ द सीरियसनेस ऑफ आवर गवर्नमेंट और आवर एडमिनिस्ट्रेटर्स फॉर दिस एनवायरमेंट, ओके। तो वो कंस्ट्रक्शन को इसको रखने के लिए ताकि डेमोलिश ना करना पड़े इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके लिए इसलिए एनवायरमेंटल रूल्स को रिलैक्स करते जा रहे हैं, एंड दे आर सेइंग दैट वी विल मेक दिस 50 मीटर टू 20 मीटर, ओके, व्हिच इज अ वेरी डिजास्ट्रस फॉर आवर एनवायरमेंट। दैट्स अ डिफरेंट थिंग, बिकॉज अभी ये नोटिफिकेशन अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, दैट्स व्हाई इट्स दिस इज अ लिमिट, ओके। अभी जो करंट स्टेटस है कि ये जो इलीगल है सारे सारे अपार्टमेंट्स जो बने हुए हैं, एंड द स्पीकर हैज ऑर्डर्ड फॉर द डिमोलिशन ऑफ दिस अपार्टमेंट्स। तो आगे चलते हैं, सीडीपी एनुअल रिपोर्ट 2019, एंड व्हाट इज दिस सीडीपी, सीडीपी स्टैंड्स फॉर कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट, विच इज एन ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड इन द यूके, यूके की ऑर्गेनाइजेशन है सीडीपी कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट, विच सपोर्ट्स कंपनीज एंड सिटीज टू डिस्क्लोज द एनवायरमेंटल इंपैक्ट ऑफ मेजर कॉर्पोरेशंस। It aims to make environmental reporting and risk management a business norm and drive disclosure, insight and action towards a sustainable economy. So it aims to make environmental reporting and risk management a business norm and drive disclosure, insight and action towards a sustainable economy. इसका मतलब थोड़ा सा शॉर्ट में समझते हैं, ब्रीफ में समझते हैं, CDP है क्या? So CDP is basically this is an organization, Carbon Disclosure Project. It's an organization that is based in UK. और ये बेसिकली किस तरह की एनुअल रिपोर्ट देती है, हर साल ये रिपोर्ट देती है कि वो कॉर्पोरेशंस के नाम जो बेसिकली एनवायरमेंट को ध्यान में रखते हुए काम करते हैं, ओके। सो दे आर सेइंग दैट वी विल रैंक द कंट्रीज, हम कंट्रीज को रैंक करेंगे जिनकी कॉर्पोरेशंस एनवायरमेंट की टेक केयर करती है, एनवायरमेंट की इसको देखते हुए बेसिकली काम करती है, ओके। तो ये सर्वे करती है हर कंट्री में, डिफरेंट कंट्रीज को, उनकी जो बड़ी बड़ी कॉर्पोरेशंस होते हैं उनको देखती है, बेसिकली मेजर कॉर्पोरेशंस को, वेदर दे आर वर्किंग with by taking care of the environment or not, okay, simple. So that is basically this carbon CDP annual report. So what did this report has founded, and this organization has regional offices also, this organization has a office in India also, so there is a CDP India also, okay. So CDP India annual report number 19 ranked India's 5th place among the countries surveyed for corporate commitments. So India ko 5th place pe rakha hai, that means India's corporates are doing good for the environment. So the report surveyed 59 Indian firms. So 59 Indian firms ko survey kiya report ne, and it has formulated 58 firms. So it has founded 58 firms have broad level oversight of climate related issues. So in India, which the corporation which are surveyed, 98% of the firms are doing good with environment. So Indian companies are doing better than companies of Germany and Sweden, in fact. And the US, Japan top the list. US is at the top and Japan at the second highest rank. And third is the UK and fourth is the France. And fifth is the India. Okay. So ye report may be exam mein aa jaye. Now our next topic is the Sena Spectabilis, okay, S-E-N-N-A, Sena Spectabilis. Sena Spectabilis is an exotic species, it's an exotic plant in fact, okay.
एक एग्जोटिक प्लांट है एंड व्हाट इट इज वी विल सी. सो दिस प्लांट इज इन्वेडिंग द फॉरेस्ट एरिया ऑफ द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व. सो ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व को बेसिकली ये प्लांट इन्वेड कर रहा है बिकॉज इट इज एन एक्सोटिक स्पीशीज. ये एक्सोटिक स्पीशीज है. ओके, so it is posing a threat to the native species of this reserve and that's why this plant was in news. aaj ke liye question kafi aate hain exotic species ke upar, is tarah questions kafi aa jaate hain. so ye yaad rakhna aap log. okay, Hisena spectabilis is a exotic species that is found in the Nilgiri biosphere reserve and that is threatening to the existing or native species of India. अभी आप लोग बताओ कितने बायोस्फीयर रिजर्व हम लोग ने कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं इंडिया में. हाउ मेनी बायोस्फीयर रिजर्व्स आर देयर. आई होप ये कि आप चीजें पढ़ चुके हैं. हम लोग ये आप लोग होमवर्क भी कर चुके हैं. हम लोग क्लास में भी बात की थी उनके बायोस्फीयर रिजर्व्स के ऊपर. यस, how many biosphere reserves are there and Nilgiri mein kon kon se bio areas aate hain. Nilgiris mein kon kon se national park ko same. yes so total 18 hai. right, 18. so Nilgiri mein kon kon se aate hain areas national park ko sanctuaries kon kon se aati hain. silent valley thi ek to. right, silent valley in Kerala. what else? So because Nilgiri was a border, Karnataka. All right. क्योंकि तीनों पे आते हैं. Nilgiri is at the border of the Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. तीनों के border पे आते हैं. तो तीनों के border पे देखो कौन-कौन से हो सकते हैं. Nagarhol, I think Nagarhol was also there. Okay. Nagarhol. And Tamil Nadu का Mundumalai basically ये भी था, है ना? Century. तो ये सब चीजें बस याद रखने वाली हैं. So अभी देखो इसमें. So this exotic species that is Hisena spectabilis is founded in the Nilgiri Biosphere Reserve and it is threatening to the native species of this reserve. It is a species of legume family. So if legume family ka species hai, legume ka matlab nitrogen fixing plants, jo nitrogen ko fix karte hain, nitrogen se nitrate banate hain, nitrogen se pehle ammonia banate hain, fir nitrate banate hain, to wo sare plants, jaise ki daale hoti hain, pulses hoti hain, wo bhi legume plants hoti hain, okay, because they can fix nitrogen. And likewise these Hisena spectabilis are also legume plants, first of all. And these plants, Hisena spectabilis, also known as the golden wonder tree, American cassia, popcorn tree, cassia excelsa. Okay, so ये भी बोला जाता है. तो मे बी आपको ये ना वर्ड आके Hisena spectabilis ना के एग्जाम में ये आ जाए, गोल्डन वंडर ट्री, अमेरिकन कासिया, पॉपकॉर्न ट्री, कासिया एक्सेलिसा, ये सब आ जाए. okay? So what are the affected areas? तो ये जो Hisena spectabilis है कौन कौन से areas को affect करेंगे? One is Wayanad Wildlife Sanctuary. Wayanad Wildlife Sanctuary is basically in the Kerala. Okay. Nagarhol Tiger Reserve that is in Karnataka and Mundumalai Tiger Reserve that is in the Tamil Nadu. So these areas will be get affected because of this species. Okay. So the Kerala Forest Department has developed some physical and chemical measures to tackle the threat of the plant. So Kerala Forest Department recently has disclosed that it is working against this the spread of this plant. Okay. Our next topic is the Operation Vila, and I think one of you, I think Sakshi, has shared this Operation Vanilla in our Telegram channel also. So वहाँ पर भी share हुआ था, and because this Operation Vila can be asked. This is a prelim, that's why we are discussing in this class. Okay. So what is this Operation Vila? इसको देखते हैं हम लोग. So it was launched by Indian Navy in January 2020. So 2020 में ये लॉन्च हुआ था और Indian Navy ने इसको लॉन्च किया था Operation Vila. And why our Indian Navy has launched this operation? Because in support of the national disaster. In flood hit Madagascar and diverted a large amphibious ship INS Arawat to provide assistance. So Madagascar mein cyclone aaya tha. The name of cyclone is Diane. So Diane ek cyclone aaya tha basically Madagascar mein aur us cyclone ke karan wahan par
फ्लड आ गया था ओके मेडागास्कर, इसकी लोकेशन आप लोग चेक कर लेना कि मेडागास्कर की लोकेशन क्या थी, बिकॉज लोकेशन बेस्ड पर भी क्वेश्चन आते हैं ज्योग्राफी में ओके. एड्रेस देखना और एड्रेस में सिर्फ इतना विजुलाइज कर लेना कि मेडागास्कर कौन से लैटिट्यूड के ऊपर है ओके, ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर के नीचे या इक्वेटर के ऊपर है, ये थोड़ा सा चेक कर लेना आप लोग ओके. और मालदीव से नीचे पड़ेगा या ऊपर पड़ेगा ओके, या हमारे इंडियन मेनलैंड से कितना नीचे है, थोड़ा सा इसको थोड़ा सा आप चेक कर लेना एटलस देख ओके. सो यहाँ पर एक नेशनल बिकॉज इट वॉज इन न्यूज दैट्स व्हाई आई एम सेइंग ओके. तो यहाँ पर एक नेचुरल डिजास्टर आया था, फ्लड आया था बिकॉज ऑफ दिस साइक्लोन, साइक्लोन डियान है, एंड दैट इज वाई इंडिया हेल्पफुल, इंडिया ने हेल्प की मेडागास्कर की ओके. इट वॉज वेरी क्विक हेल्प, काफी जल्दी इंडिया ने हेल्प की इसकी मेडागास्कर में. Why India is helping these countries? And so, in fact, interesting story भी है इसकी. Basically, जब हमारा एराबात उनकी help करके आ गया था, तो जब वापस आने लगा था, तो जब एंकर करने लगा, एंकर करने का मतलब जब वो पोर्ट के पास उसको रोकना रोकने वाले थे हम लोग, बांधने वाले थे, तभी वहाँ पर कुछ कुछ basically एक accident हुआ था और वहाँ कुछ cracks आ गए थे okay, हमारे ship में. सो और हमें नुकसान भी हो रहा है, देखो हमारा हमने फ्यूल भी जो इतना ये सब अपना लगाया, हमने अपने रिसोर्सेज भी लगाए, अपना एक शिप भेजा. व्हाई इंडिया इज डूइंग सो, व्हाट यू वांट टू से, व्हाई इंडिया इज डूइंग सो. यस Any idea? Sir, to get a stronghold in, like जो सागरमाला पॉलिसी भी चल रही थी, उसके अकॉर्डिंग they are helping their right. So ये मैं सुनना चाहता था आप लोगों से. तो इसके अलावा लेकिन जब आंसर राइटिंग करोगे आप लोग मेंस में, तो आपको शुरुआत यहाँ से करनी है, शुरुआत आपको यहीं से करना है that India is a, basically हमारा ये टेंडेंसी रही है दैट वी आर दिस, आप बोल सकते कुछ आपको कुछ कोटेशन भी यूज कर सकते हो महात्मा गांधी के इस कलेक्टर से, आपको एथिकल व्यू देना है पहले आपको फर्स्ट स्टेटमेंट में दैट वाई वी वर डूइंग सो बिकॉज दीज आर आवर एथिक्स ओके दैट टू हेल्प अदर्स फर्स्ट ऑफ ऑल. जैसे कि हम लोग अभी क्लोरोक्विन के केस में भी कर रहे हैं, सो दैट वी आर एक्सपोर्टिंग अवर हाइड्रोक्सिल क्लोरोक्विन मेडिसिन ओके. And they, because this जब हमारी वर्ड लोग यूज भी करते हैं वासुदेव कट्टुमुकम और ये सब ये जो ये आप यूज कर सकते हो कि मेन साइटिंग इस तरह के वर्ड यूज कर सकते हो आप लोग ओके, जो हमारे कल्चर से रिलेटेड वर्ड है, या कुछ कोटेशन भी यूज कर सकते हो, यू कैन यूज कोटेशन ऑफ विवेकानंद महात्मा गांधी. सब पहले आप एक एथिकल डायमेंशन दोगे आंसर राइटिंग इंटरनेशनल अफेयर्स में इनफैक्ट ओके. एंड उसके बाद आप लोग ये पॉइंट लिखूंगी दैट इंडिया इज वॉन्टेड टू बी, इफ इंडिया इज वॉन्टेड टू बी ए मेंबर ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल दैन इंडिया विल नीड टू शो इट्स लीडरशिप सेकंड. एंड थर्ड थिंग because india want to see want to show its presence in the indian ocean okay, and because india is a big country in the indian ocean and all other countries are small countries, and that is why it is a responsibility and duty of india also to help these countries okay. thoda sa aapko ethical view bhi saath mein rakhna aap logo ne, humne apni baat bhi keh di that india want to be a big player in the indian ocean, par usko kehne ka tarika alag hai okay. so this kind of writing you can make in the main answer. जो आप बता रहे जिस तरह से, एंड इन फैक्ट डेफिनेटली यू हैव यू कैन मेंशन दिस सागरमाला प्रोजेक्ट आल्सो, बिकॉज़ इन सागरमाला प्रोजेक्ट वी आर इज जॉइनिंग द वेरियस पोर्ट्स इन इंडियन ओशियन ओके, एंड दैट इज व्हाई इट्स इज पार्ट ऑफ आवर स्ट्रेटजिक पॉलिसी आल्सो सागरमाला. सो वट एवर, तो हमारा आई एन एस एरावा विच इज एम्फीबियस शिप, एम्फीबियस शिप का मतलब ये है दैट इट कैन गिव असिस्टेंस, एक तरह से ये लैंड में जो बेसिकली जो लोग रहते हैं उनको भी असिस्टेंस देता है. लैंड के लोगों को असिस्टेंस कैसे देता है, एक तरह से ये पोर्ट के पास जाके एक तरह से वहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज और हेलीकॉप्टर्स भी होते हैं शिप के ऊपर, सो दिस हेलीकॉप्टर्स कैन मूव टू लैंड ऑल्सो. सो एक तरह से जो वो शिप जो बेसिकली लैंड में रहने वाले लोगों को भी फैसिलिटीज देता है और जो सी में भी बेसिकली सर्विस प्रोवाइड करता है, दिस काइंड ऑफ शिप्स आर कॉल्ड एम्फीबियस शिप्स ओके. बिकॉज एम्फीबियस एनिमल्स भी हम जानते हैं कि एम्फीबियंस कौन से होते हैं, जो कि लैंड पर भी रह सकते हैं एनिमल और जो वाटर में भी रह सकते हैं. ये शिप पे ऑब्वियसली ये लैंड में नहीं रह सकता, बट व्हाट आई एम सेइंग दैट सर्विसेज इट प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू द लैंड पीपल एंड इट्स प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू द सी पीपल, दैट इज द बेसिकली दिस काइंड ऑफ शिप्स आर कॉल्ड एम्फीबियस शिप्स.
Phaeinus arabat is a amphibious ship. Okay. So, and there has been heavy flooding and landslides causing loss of lives in the Madagascar and displacement of large number of people. Ship had on board stores, ship can the stores bane hue the, and ship can provide clothing, emergency flood, food, temporary shelters, medical assistance, carry out transportation and evacuation of personnel using boats. These are facilities ship can provide. Key. Indian Navy has been the first responder. Indian Navy has been the first responder for humanitarian and disaster relief in the Indian Ocean. Okay, so is realistically Indian Navy was the first one. और इससे हमें क्या पता लगता है? Because Indian Navy was the first one to respond, because that shows presence of India in the Indian Ocean. इससे पता लगता है कि जैसे कि साउथ चाइना से में कुछ भी होगा तो डेफिनेटली हु विल कम फर्स्ट? चाइना. Likewise, if you want to make this dominance in this Indian Ocean, obviously we have to be super active, okay, in any kind of relief measures. So, because INS Arabat के बारे में देख लेते हैं. Arabat का मतलब क्या होता है? Yes, anybody know what is Arabat? किसको पता है Arabat किसको बोलते हैं? Sir, elephant. Elephant. And this is not just an elephant. It is the mount of Lord Indra, God Indra. Indra भगवान का ये vehicle है, mount है. Okay. And mythical story है कि ये जो elephant है ये समुद्र मंथन के type निकला था. Okay. And that समुद्र मंथन was between demons and this words, okay, देवता. तो उनके बीच में ये एक समुद्र मंथन हुआ था, उसके बीच में एक एलिफेंट निकला था, एंड वो फिर एलिफेंट इंद्र भगवान को मिल गया था. ओके, एंड उस एलिफेंट का नाम इन्होंने रखा था Arabat. ओके, तो उसी के नाम से शिप का नाम रखा गया. ओके, INS Arabat. सो इट इज अ सरदूल क्लास एम्फीबियस वॉरफेयर वेसल. तो सरदूल क्लास की जितनी भी शिप्स होती हैं वो सारी सारी एम्फीबियस होती हैं. सो INS Arabat इज अ काइंड ऑफ amphibious ship that is from the Sardul class vessel of the Indian Navy. It was built by Garden Reach Shipbuilders and Engineers located in Kolkata, West Bengal. So if the company PSU, in fact Garden Reach Shipbuilders and Engineers ek PSU hai. In fact ye pehle private company hoti thi jisko baad mein hum logo ne nationalize kar diya tha, and now it is a PSU. Okay, so that company made this INS Arabat. PSU ने बनाया था बेसिकली INS Arabat को. इट वॉज नेम्ड फ्रॉम फॉर द माउंट ऑफ गॉड इंद्र द एलिफेंट Arabat एज मेंशन इन द ऋग्वेद. इट वॉज ऑल्सो दिस इज मेंशन इन द ऋग्वेद ऑल्सो Arabat, ये याद रखना आपको. इट वॉज ऑल्सो यूज इन द मैरिटाइम एक्सरसाइज इन द ADMM प्लस. इसके अलावा INS Arabat और भी जगह यूज हुआ था, लाइक एशिया की डिफेंस मिनिस्टर्स की एक मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग का नाम था ADMM प्लस, एशियन डिफेंस मिनिस्टर्स मीटिंग प्लस. तो उन्होंने एक ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज का बेसिकली प्रपोजल रखा था. उस नेवल एक्सरसाइज में इसने पार्टिसिपेट किया था हमारी INS Arabat में. दैट वाज टू प्लेस इन द 2016. सो दैट इज अबाउट दिस Arabat. नेक्स्ट इज द रिहाब सेंटर. रिहाब सेंटर, रिहाब बेसिकली ये रिहाब नहीं है, रिहैबिलिटेशन सेंटर की बात हो रही है. REHAB stands for rehabilitation centers, but this rehabilitation center is not for the humans, but this rehabilitation center is for the animal. Which kind of animal we will see. So this rehab center is a rehabilitation center for freshwater turtles. So a rehabilitation center hum bana rahe hain for freshwater turtles is inaugurated in Bihar's Bhagalpur Forest Division. So in Bihar's Bhagalpur, that's in eastern Bihar. This Bhagalpur forest is in the eastern Bihar, so where we are creating this rehabilitation center for freshwater turtles. The center is first of its kind. This jo center bana rahe hain hum rehabilitation center, that center will be first of its kind because turtle ke liye tarah center pehli baar bana rahe hain hum log. And spread over a half a hectare will be able to shelter 500 turtles at a time. Just a second.
Are you people getting, are you able to see this screen and getting my voice? Because the message was there that internet connection is slow. Yes, sabhi ko awaaz aa rahi hai? The last line wasn't audible. Uske baad se aa rahi hai. Theek hai, main aapko dobara se bolta hu ye. So what you are saying that this center is the first of its kind. Ki turtle ke liye pehli baar is tarah ka center bana hai. Okay, rehabilitation center. Rehabilitation center ka matlab generally kya? This somebody is using this annotation. Make sure that you are not making adventures. Okay. So aage chalte hain. So this this turtle is first of its kind. Okay. And rehabilitation center का generally मतलब क्या होता है rehabilitation center का? So rehabilitation center का मतलब ये होता है कि मान लो कोई person कोई problem में ऐसे मान लो कि disaster आ गया, okay? Disaster आ गया तो वो person अपने उससे land से बल्कि छिन गया या कुछ भी कुछ problem हो गई या not only disaster मान लो किसी person को मान लो फर्स्ट कर किसी woman के ऊपर violence हो जाता है, domestic violence हो जाता है या कोई भी person है it face some consequences or face some problem. तो उस पर्सन को बेसिकली रीहैबिलिटेट करना पड़ता है कि वो दोबारा से वो ओवरकम हो सके अपनी प्रॉब्लम से और अब दोबारा मेन स्ट्रीम में आ सके. ओके, इस तरह से रीहैबिलिटेशन सेंटर बनाए जाते हैं. इस तरह से डिजास्टर रिलीफ के टाइम भी ऐसे किया था कि जो भी विक्टिम्स है डिजास्टर के उनको बेसिकली हम लोग शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, उनको शेल्टर प्रोवाइड करने के बाद उनको रीहैबिलिटेट करते हैं, दोबारा से उनको उनके लिए घर बना के उनको बेसिकली वहाँ पर ठहराया जाता है. दैट इज कॉल्ड रीहैबिलिटेशन सेंटर. पर यहाँ पर टर्टल केस में क्या हो रहा है कि जो टर्टल बेसिकली फ्रेश वाटर टर्टल सही है जो कि रिवर से बाहर आ गई है. These turtles are either bounded or they are not the part of this freshwater turtles. वो अभी land पे आ गए हैं या अभी वो vulnerable हैं काफी. तो उन turtles को हम क्या करेंगे? पहले उनका इलाज करेंगे इस rehabilitation center में जो कि भागलपुर में बना. तो उनका इलाज करेंगे, उनको first aid देंगे इन turtles को. उसके बाद जब वो पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे, okay, उनको एक तरह से हम virtual this artificial एक water में रखेंगे उसको, lake वगैरह कुछ artificial बनाई गई है यहाँ पे, तो वहां पर रखेंगे. और फिर when these turtles get this treated और जब उन क्योर हो जाएंगे इन turtles तो वापस उनको फ्रेश वाटर में छोड़ देंगे जाके. ओके, दिस सेंटर विल प्ले सिग्निफिकेंट रोल इन ट्रीटिंग सीवियरली इंजर्ड सिक और डेड एनिमल्स एंड देयर प्रॉपर अपकीप बिफोर बीइंग रिटर्न्ड टू देयर नेचुरल हैबिटेट. सो दिस इज द बेसिकली रोल ऑफ दिस रिहैबिलिटेशन बिकॉज इट इज अ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, पहली बार ऐसा सेंटर बना है एंड दैट इज व्हाई दिस काइंड ऑफ सेंटर कैन बी क्वेश्चन इन योर प्रीलिम एग्जाम. सो अर्लियर से पहले क्या होता था, अर्लियर द रेस्क्यू टर्टल्स यूज्ड टू बी रिलीज्ड इनटू वाटर विदाउट मच ट्रीटमेंट इन द एब्सेंस ऑफ एनी सच फैसिलिटी. पहले जो टर्टल्स जितने भी लैंड पे मिलते थे हम लोगों को, चाहे वो वाउंडेड होते थे हम लोग उसको, फिर हमारे पास कोई चारा नहीं होता था, हम लोग उसको रिवर्स पे छोड़ देते थे फ्रेश वाटर में. बट दे कुड नॉट सर्वाइव फॉर लॉन्गर टाइम, वो सर्वाइव नहीं कर पाते थे बिकॉज दे आर वाउंडेड. बट नाउ बिकॉज वी आर ट्रीटिंग दिस टर्टल्स एंड देन वी आर रिलीजिंग दिस टर्टल्स इनटू रिवर्स एंड दैट इज व्हाई इट विल बी हेल्पफुल. So eastern Bihar has been an ideal breeding ground for turtles. In Bhagalpur, the flow of water in the Ganga is ample. So eastern Bihar has been an ideal breeding ground for turtles. Turtles काफी होते हैं, and Bhagalpur the flow of water in the Ganga is ample. And also there are many sand banks in the middle of the river, which are ideal breeding grounds for turtles. And our next topic is the Forest Report 2019. Although we have already discussed this forest report in the environment, okay, and काफी अच्छे से discuss कर लिया था, just जल्दी से हम briefly इसको discuss कर लेते हैं फटाफट से, because this report can be asked in this year prelim exam. Why? Because it's a biennial exercise. ये दो साल में एक बार आती है, forest report आती है. There is a chance. और इसको पहली बार ऐसा बहुत है कि मैनी ग्रुप के ऊपर भी basically इन लोगों ने फॉरेस्ट रिपोर्ट निकाली कि मैंने भी फॉरेस्ट कमांड इंप्लीमेंट हुआ या नहीं हुआ है, तो इसके ऊपर पहली बार आया था. दैट्स व्हाई आई थिंकिंग दैट दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. फटाफट से देख लेते हैं दैट फॉरेस्ट प्लस ट्री कवर हमारे कंट्री का इस रिपोर्ट के रिपोर्ट ने बताया दैट इट्स 24.56% फॉरेस्ट प्लस ट्री कवर दोनों मिलाकर. एंड आउट ऑफ दिस फॉरेस्ट कवर इज द 21.67% एंड द ट्री कवर इज द 2.89%. 21.67% इज द फॉरेस्ट कवर एंड 2.89% इज द ध्यान से देखना है सारी चीजें, समय लेना, हम लोग ऑलरेडी क्लास में कर चुके हैं. ऑल द दैट टॉप थ्री स्टेट्स शोइंग इंक्रीज इन फॉरेस्ट कवर, वो जो तीन स्टेट्स हैं जिसमें इंक्रीज सबसे ज्यादा हुआ है फॉरेस्ट कवर. सो द हाईएस्ट इंक्रीज इन द फॉरेस्ट कवर इज टुक प्लेस इन द कर्नाटका, सेकंड हाईएस्ट इज इन द आंध्र प्रदेश एंड थर्ड इज द केरला. ये तीनों स्टेट का आपको याद रखना है, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर बढ़ा है
कर्नाटका एंड देन आंध्र प्रदेश एंड देन केरल. एंड अभी हम लोग देखेंगे कि वो स्टेट देखेंगे जिसमें फॉरेस्ट कवर सबसे ज्यादा है. इट्स नॉट एब्सोल्यूट फॉरेस्ट कवर, इट्स बेसिकली द परसेंटेज ऑफ टोटल ज्योग्राफिकल एरिया. इसका मतलब क्या कि राजस्थान में, राजस्थान का टोटल एरिया है, उनमें से कितने एरिया में फॉरेस्ट है. ओके, सो दैट इज द थिंग. तो सबसे ज्यादा परसेंटेज में देखें तो मिजोरम में 85.4% ऑफ द मिजोरम लैंड इज द फॉरेस्ट लैंड. सबसे ज्यादा फॉरेस्ट परसेंटेज में मिजोरम में है. सेकंड आई अरुणाचल प्रदेश, थर्ड इज द मेघालय, फोर्थ इज मणिपुर एंड फिफ्थ इज द नागालैंड. ये आपको परसेंटेज याद रखेंगे. अदरवाइज टोटल एब्सोल्यूट अमाउंट में देखिए फॉरेस्ट कवर कहां पर है, कौन से स्टेट में, एब्सोल्यूट अमाउंट कौन से स्टेट में. ये सब डेटा मैं आपको लिखवा चुका हूँ, आई एम श्योर मैंने ये डेटा लिखवाया था. मध्य प्रदेश, राइट, मध्य प्रदेश एमपी डेटा मैं आपको लिखवाया मैंने, आई एम श्योर मैंने फॉरेस्ट कोड में लिखवाया होगा. तो यहाँ पर लेकिन इस रिपोर्ट में भी ये परसेंटेज वाला डेटा दे रखा है, बट मैंने दूसरा डेटा भी लिखवाया था कि जो एब्सोल्यूट अमाउंट में फॉरेस्ट लेकिन सबसे किसमें है. सो ये याद रखने वाली सारी चीज़ें याद कर लेना आपको, इसमें फॉरेस्ट इंक्रीज सबसे ज्यादा हुआ है और कहाँ पर फॉरेस्ट परसेंटेज भी सबसे ज्यादा है. मैनग्रोव कवर इंक्रीज, मैनग्रोव सबसे ज्यादा इंक्रीज, टोटल इंक्रीज कितना हुआ मैनग्रोव का 54 स्क्वायर किलोमीटर, इतना मैनग्रोव का इंक्रीज हुआ है टोटल इन इंडिया. एंड कितना हो गया अभी मैनग्रोव फॉरेस्ट कवर कितना है टोटल इंडिया में, 4957 किलोमीटर. एंड टोटल इंक्रीज सबसे ज्यादा कहां पर हुआ है, गुजरात सबसे हाईएस्ट इंक्रीज हुआ है, सेकंड इज द महाराष्ट्र एंड थर्ड इज द ओडिशा. तो तीन स्टेट सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है. और मैं आपको ये भी लिखवा चुका हूँ आपके जो अमेंडमेंट में दैट विच स्टेट has the mangrove forest, कहाँ का वो mangrove forest है. तो आप लोग अपने notes थोड़ा सा देखना, आप लोगों को मिल जाएगा कि forest, mangrove forest कहाँ कहाँ है, कौन कौन से स्टेट में. ये सब आपकी मैं लिखवा चुका हूँ नोट्स में, डिटेल पे लिख चुके हैं हम लोग सब चीजें. किसी को याद है क्या, इनफैक्ट परसेंटेज में भी लिखा था मैं लोगों को, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट मैनग्रोव कहाँ पर है, कितना परसेंट है, इसे कुछ याद है. मैंने 7-8 स्टेट्स के नाम लिखे थे, मैंने बताया था कि ये जो 3 या 4 स्टेट है पहले वाली वो सबसे ज्यादा इस मैंग्रोव फॉरेस्ट है. ओके, देन यू मस्ट सी योर नोट्स. ओके, आप अपने नोट्स भी विजिट करना. सो नाउ बैम्बू कवर इंक्रीज बाय 0.32 मिलियन हेक्टेयर्स, रीच टू 16 मिलियन हेक्टेयर्स. तो दिस इज रिपोर्ट बाय द फॉर द बैम्बू स्टेट्स का, इसलिए क्लब से इसमें नहीं था रिपोर्ट इनको नहीं मिला, बट यस बैम्बू कवर टोटल इंक्रीज बैम्बू कितना हुआ है 0.32 मिलियन हेक्टेयर्स एंड इट रीच टू 16 मिलियन हेक्टेयर्स. सो आउट ऑफ द टोटल फॉरेस्ट इंक्रीज, जो जो टोटल फॉरेस्ट इंक्रीज हुआ है अभी इस साल, देर इज ए 1275 स्क्वायर किलोमीटर इंक्रीज इन द डेंस फॉरेस्ट. सो इतना इंक्रीज डेंस फॉरेस्ट में हुआ. सो याद रखना ये स्टेटमेंट एग्जाम में आ सकती है दैट डेंस फॉरेस्ट हैज रिड्यूस्ड, डेंस फॉरेस्ट हैज इंक्रीज्ड दिस ईयर. तो याद रखना कि डेंस फॉरेस्ट हमारे इंक्रीज हुए हैं बाय दिस मच एरिया. एंड फॉर टुडेस क्लास आवर लास्ट टॉपिक इज द PMGSY फेज 3, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना फेज 3. सो इसका फेज 3 अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है, दैट इज व्हाई दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड अबाउट द प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना. तो मैक्सिमम जो स्कीम्स होती हैं जैसे मैंने बताया कि इंक्रीमेंटल होती हैं, वही स्कीम्स होती हैं उनके नाम चेंज हो जाते हैं या बेसिकली उनका नया वर्जन आ जाता है, वो आगे चलती रहती हैं और UPSC में भी क्वेश्चन पेपर रिपीट होते रहते हैं. ओके, एंड दैट इज व्हाई दिस PMGSY इज इंपॉर्टेंट फॉर दिस ईयर. प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आप सब लोगों को पता होगा दैट इट वाज स्टार्टिंग इन दिसंबर 2000 एंड व्हेन देयर वाज अ गवर्नमेंट ऑफ NDA अंडर द लीडरशिप ऑफ अटल बिहारी वाजपेयी, एट दैट टाइम दिस स्कीम वाज स्टार्टेड. एंड दिस स्कीम वाज स्टार्टेड टू कनेक्ट द अनकनेक्टेड विलेजेस. सो वो विलेजेस जो कि अभी अनकनेक्टेड है, तो उनको डिस्ट्रिक्ट रोड से या स्टेट हाईवे से कनेक्ट करने के लिए बेसिकली ये प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना बनी थी. इनका टारगेट क्या था कि इन्होंने एक्सेस किया कि 1.7 लाख हैबिटेटेड विलेजेस है इंडिया में, 1.7 लाख हैबिटेटेड विलेजेस हैं. कौन से वो विलेजेस की बात हो रही है, जो विलेजेस की बात क्या हो रही है, जो जिनकी पॉपुलेशन एटलीस्ट 500 है या उससे ज्यादा है इन द प्लेन एरियाज, और वो विलेजेस जिनकी 250 पॉपुलेशन है या उससे ज्यादा है इन हिली एरियाज. तो ऐसे विलेजेस इंडिया में 1.7 लाख 7 लाख
यदि किसी विलेज की पॉपुलेशन 500 से कम और प्लेन एरिया में वो विलेज, उसको यदि हम कनेक्ट नहीं भी कर रहे हैं पक्का रोड से, देन इट्स ओके. बट वो विलेज जिनकी पॉपुलेशन 500 से ज्यादा है फॉर प्लेन एरियाज एंड द विलेजेस व्हिच हैव पॉपुलेशन मोर देन 250 फॉर द हिली एरियाज, दीज आर विलेजेस व्हिच हैव नंबर्ड एज 1.7 लाख. ऐसे विलेजेस 1.7 लाख, उन सबको कनेक्ट करना था हम लोगों ने. दिस वॉज अवर टारगेट. So, towards December 2017, that 82% villages connected ho gaye the, okay, by all weather roads. All weather roads ka matlab ye hota hai ki ek to different kind of roads hoti hai. All weather roads matlab jo winter, summer sab ke liye kaam mein aaye road, jaldi se kharab nahi hoti hai, usko all weather road bolte hain. Okay. And 2019 or 20 tak ye target I think pura ho chuka hai. Abhi 100% ye roads sare villages connected ho gaye hain. Okay. उनका टारगेट था मार्च, नया जो टारगेट था मार्च 2019 तक उनको सारा रोड कनेक्ट कर देने थे बेसिकली हैबिटेशन को. एंड बिकॉज इट्स नाउ 2020, डेफिनेटली ये टारगेट पूरा हो चुका है इनका. ओके, 1.7 लाख विलेजेस कनेक्टेड हो चुके हैं फर्स्ट ऑफ ऑल. दिस इंप्लीमेंटिंग दिस स्कीम प्रधानमंत्री ग्राम स्वराज योजना इज द रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री. दिस इज अ ट्रिकी क्वेश्चन. एग्जाम में एक स्टेटमेंट आ सकते हैं कि इस स्कीम को कौन इंप्लीमेंट कर रहा है. द मिनिस्ट्री इज द रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री. ओके, दैट्स अ ट्रिकी क्वेश्चन, ये एग्जाम में आ सकता है. सो दिस स्कीम इज विल बी इंप्लीमेंटेड इन द इज इंप्लीमेंटेड इन द थ्री फेजेस. तो पहले जो फेज वन था दैट वॉज फ्रॉम द 2000 to 2012 एंड फॉर दिस फेज दिस स्कीम वॉज 100% सेंट्रली स्पॉन्सर्ड. मतलब स्टेट गवर्नमेंट का कुछ नहीं था, सारे सारे जो फंड आता था वो सेंट्रल गवर्नमेंट से आता था. ओके, और फेज सेकंड स्टार्ट हुआ 2012 में अलोंग विद द 12th फाइव ईयर प्लान. 12th फाइव ईयर प्लान वाज आल्सो फ्रॉम दिस ईयर 2012 to 2017. उसके बाद 12th फाइव ईयर प्लान के बाद कौन सा प्लान आया? यस, अभी कौन सा प्लान चल रहा है? तो नीति आयोग स्टार्ट हो गया था. राइट, फाइव ईयर प्लानिंग वॉज एंडेड. ओके, फाइव ईयर प्लान अभी एंड हो चुके हैं, अभी एनुअल प्लान आते हैं. ओके, एनुअल प्लान काम करते हैं. सो देर इज नो फाइव ईयर प्लानिंग राइट नाउ इन इंडिया. सो 12th फाइव ईयर प्लान का कोई भी प्लान नहीं आया. सो उसके बाद बेसिकली एनुअल प्लान होना स्टार्ट हो गया. ओके, तो दिस सेकेंड फेज वॉज दिस विद द कॉन्ग्रेस ऑफ दिस 12th फाइव ईयर प्लान. जो फेज थ्री स्टार्ट हुआ है अभी वो बेसिकली इसी साल से स्टार्ट हुआ है. And that is why this phase 3 is important. So what is the objective of this phase 3 first of all? What is the objective of this phase 3? We will see. So the objective is the consolidation of the existing rural roads. Because abhi maine bataya ki 1.7 lakh villages connect to ho gaye hain, roads to ban gaye. To ek to hum kya karna cha rahe hain? Ki us roads ka consolidation karna cha rahe hain. Consolidation ka matlab ye hai ki jo road ban chuki hain ki wo bani rahe, दोबारा खराब ना हो फर्स्ट ऑफ ऑल. और वो और अच्छी रोड कैसे बनाए उसको और अच्छा कैसे करें. जैसे मानो जो रोड अभी लिंक रोड है, वन लेन है, उसको वन लेन को टू लेन कैसे करें, 1.5 लेन कैसे करें, जिस तरह में डेढ़ गुना कैसे करें उस रोड को, वाइड कैसे करें या उस रोड को और अच्छा कैसे करें. ओके, सो एक तो ये कंसोलिडेशन ऑफ द एग्जिस्टिंग रूरल रोड्स बाय अपग्रेडेशन ऑफ द एग्जिस्टिंग रूट्स एंड मेजर रोड. या एक और तरीका होता है कि जो रोड अभी कनेक्ट हो चुके हैं विलेजेस, कोई अल्टरनेट रूट भी वो कनेक्ट कर दे, उसको दो रोड बना दे, ठीक है, ताकि ट्रैफिक कम हो जाए या कुछ रिसोर्स सुविधा हो जाए. ओके, तो ये भी हम लोग कर रहे हैं. पर हम ये बात कर रहे हैं ना कि ये जो हम अभी करेंगे लिंकेज करेंगे रोड लिंकेज, इट इज टू कनेक्ट दीज हैबिटेशंस. इन तीन हैबिटेशन को कनेक्ट करने के लिए बेसिकली हम कर रहे हैं. इट्स ए ट्रिकी क्वेश्चन. यदि इसके ऊपर क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन इसी के ऊपर आएगा. ओके, कि कौन कौन से तीन चीजों को हम लोग पीएमजीएसवाई में फेज थर्ड के अंदर कनेक्ट करने वाले. वन इज द ग्रामीण एग्रीकल्चरल मार्केट. तो ग्रामीण एग्रीकल्चर मार्केट को विलेजेस से कनेक्ट करना. और ग्रामीण एग्रीकल्चर मार्केट में क्या आता है? एपीएमसी आ जाते हैं, एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर मार्केटिंग कमिटीज, नई मंडी, धान मंडी, जो उनको कनेक्ट करना विलेजेस से. दैट इज बेसिकली इट्स फर्स्ट ऑब्जेक्टिव. एंड सेकंड इज टू कनेक्ट द हायर सेकेंडरी स्कूल्स. सो हायर सेकेंडरी स्कूल्स को विलेजेस से कनेक्ट करना, दैट्स अ सेकंड थिंग. एंड थर्ड इज टू कनेक्ट द हॉस्पिटल्स. इट कुड बी द टाउन हॉस्पिटल्स, इट कुड बी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स. सो उनसे बेसिकली विलेजेस को कनेक्ट करना, दैट इज अवर थर्ड ऑब्जेक्टिव. सो ये तीन ऑब्जेक्टिव याद रखना इस बार.
यहाँ पर कुछ भी चेंज करें, कुछ भी नया आ जाएगा इसमें, ऐसे कुछ भी आ जाएगा इसमें, ऐसे की कॉलेजेस आ जाएगा, कॉलेज से कनेक्ट करना या सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स, ओके, या फिर कुछ भी और आ जाएगा। सो ये तीन ही ऑप्शन, यदि एग्जाम में ये चीज आती है तो वही आंसर राइट होंगे, बाकी सब ऑप्शन भी नहीं आएगा। तो तीनों चीजें को याद कर लेना आप लोग, कौन सी तीन चीजें कनेक्ट हो रही है हिस्ट्री में। नाउ फंडिंग ऑप्शन ये भी आ सकता है, इट्स 100% सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, दैट वाज इट फॉर फेज वन एंड फेज सेकंड, बट नॉट फॉर फेज थर्ड। फॉर फेज थर्ड, इनफैक्ट फेज सेकंड में भी ये कंप्लीटली 100% स्कीम नहीं थी। तो फिर फेज थर्ड में अभी ये फंडिंग प्लान है, दैट इज 60-40, दैट मीन 60% ऑफ द फंडिंग विल बी बेयर्ड बाय द सेंटर एंड 40% विल बी बेयर्ड बाय द स्टेट्स, and 90-10 for the 8 northeastern states and 3 Himalayan states. Now it's 2 Himalayan states, J&K became a union territory. Okay, so 100% for UTs. That is a funding plan. ये भी आपने आप लोगों को funding plan के हैं। यदि exam में ये आया था कि that this funding is the 60-40 for all states, that statement will be wrong because it's 90-10 for the difficult states. Now what is target? Target is to consolidate 1,25,000 km road length in the states. तो ये जो तीन चीजों को कनेक्ट करना है हम लोगों ने, इसको इन लोगों ने मेजर किया है डिस्टेंस में, सो दे हैव मेजर दैट वी हैव टू कनेक्ट द 1,025,000 किलोमीटर रोड लेंथ इन डिस्ट्रिक्ट्स। एंड ड्यूरेशन ऑफ दिस इंप्लीमेंटेशन ऑफ दिस प्लान इज द 2019-2020 टू 2024-25 फॉर दिस फाइनेंशियल ईयर। सो इस स्कीम 2019 में लॉन्च हुई थी, इनफैक्ट 2019 लास्ट ईयर लॉन्च हुई थी। सो यार का ये फाइनेंशियल ईयर, ये 5 साल के लिए बेसिकली इंप्लीमेंट हो रही है स्कीम। From the financial year 2019-22 for the financial year 2024-25, same parcel case scheme launch hoi. So this is it for this class, okay, and we will start with content, this art and culture, okay, within 5 minutes.
So I think it's taking a little time to open this file. Yes. So now you'll see. I hope that you can see this screen. Okay. Yes, everybody, can you see the screen? Our fifth chapter, that is later moral traditions. Okay. So this is the next chapter. So last chapter we have seen that you have seen the various kind of art and culture about the post Mauryan period. And post Mauryan period was a period that is that was from the 2nd century BCE to 3rd century AD. And this mural tradition we will see. This chapter is particularly for the painting. Ye painting ke liye ye is particular chapter. जो लास्ट चैप्टर दैट वाज फॉर आर्किटेक्चर वो आर्किटेक्चर के लिए जैसे हमने स्तूप और ये काफी चत्ते हाल ये सब देखा था हम लोगों ने रोक कट आर्किटेक्चर इन दिस चैप्टर इज स्पेसिफिकली फॉर द मुराल ट्रेडिशंस पेंटिंग्स सो जनता की पेंटिंग्स वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं द पेंटिंग्स ऑफ जनता नाउ विल सी द पेंटिंग्स ऑफ अदर अदर एरियाज एंड दैट वाज आफ्टर जनता वे जनता के आफ्टर बाद में कौन कौन सी पेंटिंग कहाँ कहाँ पर पेंटिंग्स हुई हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में So even after Ajanta, very few sites with paintings have survived which provide valuable evidences to reconstruct the traditions of paintings. It may also be noted that the sculptures too were plastered and painted. The traditions of cave excavations continued further at many places where sculpting and painting were done simultaneously. So what we are saying that देखो इसमें जो पीरियड में इसमें देखो एक तो पेंटिंग होती है सीधा वॉल पे पेंटिंग करना है एक तो वो पेंटिंग होगी इसको मुराद पेंटिंग बोलते हैं एंड एक और मुराद पेंटिंग होती है जिसमें क्या होता है कि सब स्कल्पचर बना दिया फर्ज करो हम लोगों ने जैसे कि हम लोगों ने काफी पैनल्स देखे थे हम लोगों ने काफी पैनल्स बनाए थे हमने लास्ट क्लास में महेश मूर्ति देखा था पैनल बनाया हुआ तीन सिर वाला जो शिव भगवान बनाए थे महेश मूर्ति वो पैनल देखा था इससे पहले हमने महापरिनिर्वाण देखा था इससे पहले हमने जटाका स्टोरीज के पैनल्स देखे थे उन सारे पैनल्स के ऊपर जो जो इमेज बनाई गई जो आकृति बनाई गई है उसके ऊपर मान लो पेंट करते हो उसके हम आकृति के ऊपर या स्कल्पचर के ऊपर पेंटिंग कर रहे हैं दैट विल आल्सो कम अंडर द कैटेगरी ऑफ द मुराल पेंटिंग ओके तो डायरेक्ट पेंटिंग करना वॉल पे तो वो हो गया एक स्कल्पचर के ऊपर पेंटिंग करना दैट इज आल्सो कम अंडर दिस मुराल पेंटिंग ओके फर्स्ट ऑफ ऑल दूसरी बात ऐसी कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि जो एक्सकर्शन हमने इन लोगों ने की एक्सकर्शन का मतलब क्या है कि मान लो किंग है किसी ने उसने ऑर्डर दिया कि हमें एक ऐसा टेम्पल बनाना है यूरोप का आर्किटेक्चर करना है ओके तो उन लोगों ने स्कल्पचर इस तरह से केव बनाना स्टार्ट कर दिया उसको बोलते हैं एक्सकर्शन जब उसने केव बना ली एक्सकर्वेशन करने के बाद जब उसने केव बना ली उसके बाद उसमें वो लोग क्या करेंगे उसके बाद उसमें स्कल्पचर क्रिएट करना या पेंटिंग क्रिएट करना उसके बाद वो स्टार्ट करते हैं तो उसमें जनरली ये जो जितने भी रोकपट केव्स है उन सारे के सारे केव्स में जैसे जैसे एक्सकर्वेशन ये लोग करते रहे वैसे के वैसे ये लोग स्कल्पचर्स या पेंटिंग भी करते रहे ओके तो जो कार्बोनेटिक करी हम लोगों ने उसे कार्बोनेटिक से पता लगा कि द एज ऑफ दिस एक्सकवेशन एज वेल एज द एज ऑफ दिस मेकिंग दिस स्कल्पचर्स एंड पेंटिंग्स आर द सेम ओके सो दिस इज द फर्स्ट ऑफ द कॉन्सेप्ट नाउ यू विल सी द आवर फर्स्ट पेंटिंग आफ्टर अजंता अजंता के बाद जो पेंटिंग स्टार्ट हुई दैट आवर फर्स्ट टाइप ऑफ पेंटिंग पेंटिंग्स नॉट ओनली इन द अजंता देयर वर अदर एरियाज आल्सो वेयर वी कैन फाउंड द मुराल पेंटिंग्स And in this particular chapter, we will see the all other areas apart from the Ajanta or Ellora, where we can found, where we can find this mural painting. Okay. So our first area is the Badami, and we know, all of us know that Badami is the was the capital of the Chalukyan dynasty. It's also called the Chalukyans of Badami. Ya Badami ko Vatapi bhi bolte hain. Okay. Ancient name of Badami is the Vatapi, and Badami is a modern name of the Vatapi. इसलिए इसको चालुक्यस ऑफ बदामी भी बोला जाता है और चालुक्यस ऑफ बतापी भी बोला जाता है बी ए टी ए पी आई बतापी ओके ये सब चीज हम लोग पढ़ चुके हैं चालुक्यस ऑफ बदामी बतापी के बारे में पढ़ चुके हैं एंड इसमें आप लोगों के थोड़ा सा मैंने और हेल्प करने के लिए एक डिटेल दी हुई है कि एक शॉर्ट पॉलिटिकल हिस्ट्री दी हुई है मैंने इन कमेंट बॉक्सेज में तो वो आप लोग देख लेना ओके
आप लोग पीडीएफ मत खोलो साथ में, आप लोग ये स्क्रीन शेयर ही करो, बिकॉज वी विल रीड दिस। जैसे कि ये देखो आप कमेंट बॉक्स देखो, उसमें मैंने आप लोगों को हिस्ट्री दी हुई है चालुक्यस की। ओके, तो ये पॉलिटिकल हिस्ट्री पढ़ लेना आप लोग चालुक्यस की, थोड़ा सा मैं इसको रिसाइट करता हूँ। इन द 6th सेंचुरी विद द डिक्लाइन ऑफ द गुप्ता डायनेस्टी, सो गुप्ता डायनेस्टी के बाद, डिक्लाइन के बाद, बिकॉज गुप्ता डायनेस्टी डेक्कन तक फैली हुई थी। ओके, सो द इन द 6th सेंचुरी विद द डिक्लाइन ऑफ द दिस गुप्ता डायनेस्टी, जस्ट अ सेकंड, so with the decline of this Gupta dynasty, their immediate successor in northern India, major changes began to happen in the south of the Vindhyas. So Vindhyas ke upar wale area mein to Harshas aa gaye the, Guptas ke baad humko pata hai 606 ke baad Harsha aa gaya tha, okay, Harshvardhan naam tha unka, and uske baad jo Deccan region mein, matlab Vindhya ke niche, kaun si dynasty aayi, Chalukyas of Badami ya Batapi, and this dynasty, this Chalukyan dynasty of Badami was established by the Pulakeshin I in 543. So यहाँ पर देखो पीरियड भी लिखा हुआ है 540 through 598 CE. Okay. तो ये चालुक्यन, ये बदामी कैपिटल थी चालुक्यास की इन दिस पर्टिकुलर पीरियड 543 to 598 CE. तो इस पीरियड में बेसिकली यहाँ पर मुराल पेंटिंग्स बनी, और इस कौन से किसने करवाई होगी, डेफिनेटली चालुक्यास ने ये पेंटिंग्स करवाई होंगी। ओके, और ये कहाँ पर था, ये स्टेट कहाँ पर थी, कर्नाटका में। ओके, बदामी इज इन द कर्नाटका, बतापी और बदामी आर द सेम एंड दैट इज इन द कर्नाटका। सो देखो डेक्कन रीजन में ये बेसिकली बदामी है। ओके, द चालुक्यन डायनेस्टी वाज एस्टैब्लिश्ड बाय द पुलकेशिन इन 543। पुलकेशिन 1 जिसने एस्टैब्लिश की डायनेस्टी, टुक बतापी मॉडर्न बदामी इन बागलकोट डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका अंडर हिज कंट्रोल एंड मेड इट हिज कैपिटल। पुलकेशिन 1 and his descendants are referred to as Chalukyas of Badami. Okay, Pulakeshin 1 uske jo bhi descendants, uske successors, sabko Chalukyas of Badami bola jata hai. They ruled over an empire that comprised the entire state of Karnataka and most Andhra Pradesh in the Deccan. So Karnataka mein to pure mein raj karte the ye log, aur Andhra Pradesh ke kafi had tak kafi region mein ye log Chalukyas of Badami rule karte the. And ka jo sabse most important jo king tha, that was the Pulakeshin 2nd. Pulakeshin 1 was the founder of the Chalukyan of Badami, and Pulakeshin 2 was the most important ruler of the Chalukyas empire. And he extended his kingdom, he extended his empire up to the northern strand of the Palwa kingdom. ये जो पालवा भी इसी time में थे, okay? Palwa kingdom, इसमें यहाँ पर देखो हर्षा था इस time में, Pulakeshin 2 था, और Palwa kingdom भी थे, नरसिंह वर्मन और जो हम सब पढ़ते थे के पालवा के बारे में, वो सारे रूलर्स भी थे इस टाइम में। सो पालवा किंगडम एंड हॉल्टेड द साउथवर्ड मार्च ऑफ हर्षा बाय डिफीटिंग हिम। तो पुलकेशिन ने किसको हराया, हर्षा को, एंड पुलकेशिन किसका किंग था, चालुक्यास का, एंड ही डिफीटेड द हर्षा ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर नर्मदा। ही देन डिफीटेड द विष्णु कुंडीन्स इन द साउथ ईस्टर्न डेक्कन। पालवा नरसिंह वर्मन हाउएवर रिवर्स्ड हिज विक्ट्री इन 642 By attacking, occupying the Badami temporarily. और जो पालवा का जो नरसिंह वर्मन था उसने हराया था Pulakeshin 2nd. Okay, Pulakeshin 2nd defeated the Harsha, but he was defeated by the Narsingha Varman in 642. It is presumed Pulakeshin 2nd, the great hero, died fighting. और fight करते करते उनकी death हो गई थी Pulakeshin 2nd. The Badami Chalukya dynasty went into a brief decline following the death of Pulakeshin II due to internal feuds when Badami was occupied by the Palwas for a period of 13 years. So 13 years tak usko Palwas ne occupy kar liya tha after the death of Pulakeshin II. It recovered during the reign of Vikramaditya I, who succeeded in pushing the Palwas out of Badami and restoring order to the empire. So wapas isko establish kisne kiya 13 years ke baad, Vikramaditya I ne. Okay, Vikramaditya I took the title of Rajmala. याद रखना Vikramaditya I को राजमाला भी बोला जाता है, जिसका मतलब है कि sovereign of the Malas or Palwas. The 37 year rule of the Vikramaditya 696 to 733 was a prosperous one,
एंड इज नोन फॉर द प्रोलिफिक टेंपल बिल्डिंग एक्टिविटी. तो सबसे ज्यादा टेंपल बिल्डिंग एक्टिविटी हुई थी वो इनके पीरियड में हुई थी, विक्रमादित्य 1 के पीरियड. द एम्पायर वॉज एट स्पीक अगेन ड्यूरिंग द रूल ऑफ द इल्लस्ट्रियस विक्रमादित्य सेकंड. इसका जो बेटा था वो था विक्रमादित्य सेकंड एंड ही रूल्ड फ्रॉम द 733 टू 1744. हु इज नोन फॉर नॉट ओनली ऑफ हिज रिपीटेड इन्वेजन्स ऑफ द टेरिटरी ऑफ द तोंडई मंडलम एंड हिज सबसिक्वेंट विक्ट्रीज ओवर द पालवा नंदीवर्मन सेकंड. विक्रमादित्य सेकंड ने किसको हराया? पालवा के नंदीवर्मन सेकंड को. बट ऑल्सो फॉर हिज बेनिफोलेंस टूवर्ड्स द पीपल एंड द मोन्यूमेंट्स ऑफ द कांचीपुरम. तो विक्रमादित्य सेकंड को एक तो इसलिए हराया जाना जाता है बिकॉज उसने पालवा के किंग को हराया था. दूसरा विक्रमादित्य सेकंड को इसलिए जाना जाता है बिकॉज ही क्रिएटेड द वेरियस मोन्यूमेंट्स इन द कांचीपुरम एंड कांचीपुरम वॉज द पालवाज कैपिटल. He thus avenged the earlier humiliation of the Chalukyas by the Palvas. तो जो पालवास ने पहले humiliate किया था, Chalukyas को हराया था, पुलकेशी सेकंड की death, सेकंड को मारा था, तो उसने उसका बदला लिया, okay? विक्रमादित्य सेकंड ने. And engraved a Kannada inscription. तो ये obviously Kannada language बोलते थे Chalukyas वाले. तो उसी inscription में वहाँ पर पालवा में जाके, कांचीपुरम में जाके और वहाँ पर inscriptions बनाए, okay? And Kailashnath temple में भी बेसिकली इन्होंने इंस्क्रिप्शन लिखे थे कैलाशनाथ टेम्पल. ड्यूरिंग हिज रीन अरब इंट्रूडर्स ऑफ द उमेद कैलिफेट इन्वेडेड साउदर्न गुजरात विच वॉज अंडर चालुक्य रूल बट द अरब्स वर डिफीटेड. तो इसने अरब्स को भी हराया था जो कि गुजरात में अटैक किया था अरब्स ने. एंड ही लेटर ओवर एन द अदर ट्रेडिशनल किंगडम ऑफ द तमिल कंट्री द पांड्या द चोलास एंड द चेरास इन एडिशन टू सब डूइंग ए काल भरा रूलर. तो इन्होंने कालभरा रूलर को भी हराया था विक्रमादित्य सेकंड ने. और कालभरा रूलर जो थे वो एंटी ब्राह्मण रूलर्स थे, ओके? कालभरा जो रूलर्स थे वो एंटी ब्राह्मण रूलर्स थे. एंड दिस पर्सन विक्रमादित्य सेकंड वांटेड टू एस्टैब्लिश ए ब्राह्मणिकल रूल एंड दैट इज व्हाई ही डिफीटेड द कालभरा रूलर. एंड नॉट ओनली ही डिफीटेड द कालभरा रूलर बट ही आल्सो डिफीटेड द पांड्या चोला एंड चेरा एटसेट्रा. At their peak, the Chalukyas ruled a vast empire stretching from the Kaveri in the south to the Narmada in the north. So, उन्होंने empire भी अपना काफी बड़ा कर लिया था. The last Chalukya king was the Kirtivarman II, was overthrown by the Rashtrakuta king Danti Durg in 750. तो जो last Chalukya king था Kirtivarman II उसको हराया था Danti Durg, that was the Rashtrakuta king in 753. So, this is a brief political history of the Chalukyan dynasty. Okay. थोड़ा सा ब्रीफ हिस्ट्री पढ़ने के बाद आप लोग थोड़ा सा रिलेट कर पाओगे कि ये हो क्या रहा है. अदरवाइज आपको लगेगा कि ये बदामी कहां से आ गया. ऑल्दो वी हैव डिस्कस्ड इन द हिस्ट्री एनिशियंट हिस्ट्री में जैसे ये पढ़ चुके हैं तो थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ हिस्ट्री यहां पर मेंशन इसलिए कर रहे हैं सो दैट यू कैन रिकॉल ओके थिंग्स. सो बट वी आर सेइंग दैट बदामी में काफी टेम्पल्स मिलते हैं जहां पर मुराल बिल्डिंग हुई है एंड बदामी इज इन कर्नाटक. बदामी वॉज द कैपिटल ऑफ अर्ली चालुक्य डायनेस्टी हम लोग देख चुके हैं विच रूल्ड द रीजन फ्रॉम 543 टू 598 CE. Okay. जो अर्ली चालुक्य डायनेस्टी थी उन्होंने बदामी को अपना कैपिटल बनाया था एंड दे रूल फॉर इन दिस रीजन फॉर दिस मच एज. विद द डिक्लाइन ऑफ द वकाटका रूल द चालुक्य एस्टैब्लिश द पावर इन द डेक्कन. द चालुक्य किंग मांगलेश पैटर्नाइज द एक्सकवेशन ऑफ बदामी केव्स. ही वॉज द यंगर सन ऑफ द चालुक्य किंग पुलकेशिन वन. तो पुलकेशिन वन जो हमने देखा था पुलकेशिन वन एस्टैब्लिश द चालुक्यन डायनेस्टी. पुलकेशिन वन वाज़ द फाउंडर ऑफ द चालुक्यन डायनेस्टी और उसका जो सबसे छोटा बेटा था मंगलेश ओके ही वाज़ वेरी पैटर्न ऑफ द आर्ट. उनको पेंटिंग का काफी शौक था ओके. एंड उसका जो ब्रदर था कीर्तिवर्मन वन ये मंगलेश का भाई है कीर्तिवर्मन वन ओके. इनके इंस्क्रिप्शन मिले हम लोगों को ओके. इंस्क्रिप्शन कहाँ मिले तो केव नंबर 4 में मिले हैं. केव नंबर 4 ऑफ द बदामी mentions the date 578 to 579 CE, describes the beauty of the cave and includes the dedication of the image of Vishnu. तो यहाँ पर किसकी cave हमको मिली है? Vishnu. Vishnu की basically image मिली है cave number 4 of Badami में. And इसको popularly Vishnu cave भी बोलते हैं okay. ये cave number 4 of Badami is also called Vishnu cave because there is an image of Vishnu. Thus, it may be presumed that the cave was excavated in the same era and the pattern records the Vishnu affiliation. Therefore, the cave is popularly known as the Vishnu cave. So, ये cave बनाई किसने थी? Mangalesha ने. He was the younger son of the Pulakeshin I, and this is the cave number 4, which is also called the Vishnu cave. And cave number 4 of the Badami. So, आगे चलते.
only a fragment of the painting has survived on the vaulted roof of the front mandap. ये मंडप क्या होता है और ये सब चीजें हम ये पढ़ेंगे ओके नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे जब टेंपल आर्किटेक्चर आ जाएगा. इनफैक्ट हम हिस्ट्री में कर चुके हैं, डोंट वरी, हम लोग ने डेफिनेटली द्रविड़ियन आर्किटेक्चर क्या था, नगरा आर्किटेक्चर क्या था, ये सब कर चुके हैं हिस्ट्री में. एंड इनफैक्ट मैं आपको क्वेश्चन भी दे चुका हूँ मेंस मेंस का, ओके, एंड यू हैव रिटन द आंसर्स आल्सो. सो द्रविड़ियन आर्किटेक्चर, ये चोला आर्किटेक्चर, ये द्रविड़ियन आर्किटेक्चर सब आ चुके हैं एग्जाम में, इनफैक्ट मेंस में आ चुके ऑलरेडी एंड वी हैव डिस्कस्ड इट. ओके, सो ये जो मंडप होते हैं ओके, तो वहां पर इस केव के जो मंडप में बेसिकली पेंटिंग मिली थी विष्णु की, बट दिस वाज लिटिल फेडेड, थोड़ी सी फेडेड हो चुकी है ये. पेंटिंग्स इन द केव डिपिक्ट द पैलेस सीन्स, तो सब पैलेस के सीन भी मिलते. देखो ये चीज नहीं हुई है ओके, जो बुद्धिस्ट सीन्स थे, जो जनता के बुद्धिस्ट सीन्स थे, वहां पर ये सब चीज देखने को नहीं मिलती थी, पैलेस सीन्स. तो जो किंग्स खुद जो रहते थे, खुद जो करते थे, वो सीन्स पहले जनता के में नहीं मिलते थे. पर यहाँ पर बदामी में, बिकॉज एज आई टोल्ड यू दैट इन लास्ट क्लास, आई टोल्ड यू दैट इन लेटर इयर्स आफ्टर 5th century CE, इन 6th century CE, द केव्स विच वर बिल्ट आफ्टर द 6th century CE, दे वर पैट्रोनाइज्ड बाय द किंग्स. और उससे पहले जो भी केव्स बनी थी, वो लोग या तो मर्चेंट्स बनाते थे, गेट्स का हमने पढ़ा था, गेट्स बनाए थे, ओके, इंडिविजुअल्स भी बनाते थे, किंग्स भी बनाते थे, बट दे हैव नेवर शोन देयर पैलेस सीन्स. तो पैलेस सीन्स वहां पर शो नहीं करते थे अपने. पर अभी क्या नया ट्रेंड आएगा कि किंग्स के इंस्क्रिप्शंस मिलेंगे आप लोगों को, के टेंपल्स में इंस्क्रिप्शंस मिलेंगे किंग के. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन फाइंड द वेरियस पेंटिंग्स ऑफ किंग्स इटसेल्फ, उनके जो कोर्ट सीन्स हैं या पैलेस के जो सीन है, वो भी आपको देखने को मिलेंगे पेंटिंग्स. सो वन शो कीर्ति वर्मन द सन ऑफ पुलकेसिन वन. देखो मेरा दादा कीर्ति वर्मन और मंगलेश दोनों भाई थे और दोनों बेटे थे पुलकेसिन वन के, एंड द एल्डर ब्रदर ऑफ द मंगलेश. सो ये कीर्ति वर्मन था जो मंगलेश का बड़ा भाई था, उसका पैलेस सीन भी देखने को मिलता है ओके केव में. सिटेड इनसाइड द पैलेस विद हिज वाइफ एंड फिडेटरीज वाचिंग ए डांस सीन. तो ये भी आपको बेसिकली केव से मिल जाएगा. टुवर्ड्स द कॉर्नर ऑफ द पैनल आर फिगर्स ऑफ इंदिरा एंड हिज दिस रेटिन्यू. स्टाइलिस्टिकली स्पीकिंग द पेंटिंग रिप्रेजेंट्स एक्सटेंशन ऑफ द ट्रेडिशन ऑफ द मुरार पेंटिंग्स फ्रॉम द अजंता. ये याद रखना आप लोग कि ये जो पेंटिंग है बदामी की, दे आर एक्सटेंशन ऑफ द अजंता पेंटिंग्स. तो ये बात आपको याद रखनी है, दिस पेंटिंग्स, द पेंटिंग्स ऑफ द बदामी इन साउथ इंडिया आर द एक्सटेंशन ऑफ द पेंटिंग्स ऑफ द अजंता, बिकॉज द पेंटिंग्स विच आर लाइक इन अजंता, जो अजंता में जो पेंटिंग्स थे, हमने कंटूर्स पढ़े थे, ब्राउन कंटूर्स पढ़े थे, जो कि बॉडी के साथ ही मिल जाते थे, ये सब चीजें ये आपको बदामी में भी देखने को मिलेंगे, वैसे ही पेंटिंग्स अजंता की तरह. The sinuously drawn lines, fluid forms, and compact composition exemplify the proficiency and maturity the artist had achieved in the 6th century CE. The gracefully drawn faces of the king and the queen remind us the style of the modeling in the Ajanta. तो बार बार ये चीज बोली गई है कि ये जो बदामी की जो paintings हैं ये अजंता की तरह ही हैं. Okay? So their eye sockets are large. जो eyes थी वो काफी बड़ी बड़ी थी. Eyes were half closed. ये भी हम लोग देखा था अजंता की basically caves में. And the lips are protruding. The lower lips are protruding. वो तो ये भी हमने देखे थे. दोनों lips भी protruding थे कई बार. Okay. So ये जो style जो जब तक caves में देखने को मिलता था, वो हमें यहाँ पर भी दिखता है बदामी में. It is noteworthy to observe that the contours of different parts of the face create protruding structures of the face itself. Thus, with simple eye treatment, artists could create volume. So not only the lips, this badami caves also made the this. प्रोट्यूजन ऑफ द होल फेस, पूरे पूरे फेस को प्रोट्यूट करते, प्रोट्यूट करना मतलब क्या, पूरा फेस ऐसा था कि बाहर की तरफ आया हुआ, ओके, उभरा हुआ दिखता था पेंटिंग्स. नाउ आफ्टर बदामी पेंटिंग्स एंड बदामी केव्स, नाउ वी विल डिस्कस द मुरार्स अंडर द पालवास, पांड्यास एंड चोलास. हम लोग तो साउथ इंडिया में पहुंच गए, साउथ इंडिया की बात कर रहे हैं हम लोग. तो पहले हमने डेक्कन की बात की थी. डेक्कन में बेसिकली जो रूलर थे वो थे चालुक्य, चालुक्य से बदामी और प्रतापी. नाउ वी सी द पेंटिंग्स ऑफ पालवास, पांड्यास and the Cholas. Obviously, हम लोग सब पढ़ चुके हैं, who are the Palavas, कहाँ से, उसके बाद कौन आया था, पांड्यास क्या थे, चोलास क्या थे, किसी कुछ याद है, थोड़ा बहुत भी याद हो, कौन थे Palavas, कौन थे पांड्यास, कौन थे चोलास. यस, anybody? कुछ faded history याद हो आप लोगों को?
No. So, ठीक है, इसको करते हैं हम लोग. चोला चेरा पांड्या जो साउदर्न मोस्ट एम्पायर था और जो चेरास थे वो करंटली केरला का पार्ट है. और जो चोला है वो केरला के जो चेराज है उसके नॉर्थ ईस्ट में और जो नॉर्थ वेस्ट में थे वो पांड्यास थे. पांड्यास थे. और कैसे पता लगता है हमें चोला चेरा पांड्या कैसे कब रूल किया था, कौन से पीरियड में ये आए थे, कैसा था, कुछ याद है आप लोगों को? उसके बारे में अगेन मैं ब्रीफ हिस्ट्री आप लोगों को दे रहा हूँ यहाँ पर आप लोगों की हेल्प करने के लिए. पहले पालवास के बारे में देखते हैं, हुआ था पालवास. तो पहले सतावाहनास थे आंध्रा में, ये हम लोगों को पता है सतावाहनास थे पहले. सतावाहनास के बाद सतावाहनास वर इन दी सेम पीरियड सेकंड सेंचुरी बीसी टू थर्ड सेंचुरी एडी, उसके बीच क्योंकि उत्तर से पहले थे. तो सतावाहनास आंध्रा में रखते बिकॉज सतावाहनास आल्सो कॉल्ड दी आंध्रास, सतावाहनों को आंध्रास भी बुलाया था, आंध्रास में रखते. तो सतावाहनास के ये लोग जो पालवास थे उसके फ्यूडिटरीज थे, फ्यूडल लॉर्ड्स फ्यूडल्स थे उसके. मतलब उनके एक तरह से उनके अंडर में उनके अंडर ऑफिशियल थे पालवास जो थे सतावाहनास. और पालवास के जो फिर सतावाहनास के जब डिक्लाइन हुआ सतावाहनास के बाद ये पालवास ने फिर खुद पावर रिज्यूम कर लिया. ओके, इसके बारे में देखते हैं हम लोग इसकी ब्रीफ हिस्ट्री. So the Palava dynasty was an Indian dynasty that existed from the 275 CE to 897 CE. This time period ke bich mein rule kiya tha in logon ne, Palavas ne. Ruling a portion of the southern India, they gained prominence after the eclipse of the Satavahana dynasty, whom the Palavas served as feudatories. Palavas became a major power during the reign of Mahindra Varman I and the Narasimha Varman I. Abhi apne thodi der pehle dekha tha ki Narasimha Varman ne kisko haraya tha. महेंद्र वर्मन और नरसिंह वर्मन ये काफी इंपॉर्टेंट रूलर थे पालवास के. एंड डोमिनेटेड तेलुगु, तो उन्होंने कौन सी लैंग्वेज को बेसिकली किया था पैटर्नाइज किया था, दैट इज द तेलुगु. जैसे चालुक्य, चालुक्य ने कौन सी लैंग्वेज को पैटर्नाइज किया था, कन्नड. एंड दिस पालवास पैटर्नाइज दी तेलुगु लैंग्वेज आंध्रा के थे बिकॉज एंड अदर नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ द तमिल रीजन फॉर अबाउट 600 ईयर्स until the end of the 9th century. 9th century के एंड में बेसिकली ये लोग डिक्लाइन हो गए थे इनका. तो उसके बाद थ्रू आउट देयर रेन दे वर इन कॉन्स्टेंट कॉन्फ्लिक्ट विद बोथ चालुक्यस ऑफ बदामी इन द नॉर्थ एंड द तमिल किंगडम्स ऑफ चोला. तो दो तरह से फाइट कर रहे थे. अभी हम थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि डेक्कन में इन्होंने फाइट की थी चालुक्यस ऑफ बदामी से. जैसे हमने देखा भी था कि नरसिंह वर्मन ने हराया था पुलकेशिन सेकंड को. पुलकेशिन सेकंड वाज द रूलर ऑफ द चालुक्यस ऑफ बदामी. एक तरफ वो बदामी से चालुक्य से बदामी से लड़ रहे थे, दूसरी तरफ वो लड़ रहे थे चोला से. ओके, चोला इसके जस्ट नीचे था इनके पालवास के. ओके, एंड पांड्या इन द साउथ, चोला और पांड्या से लड़ रहे थे नीचे वो. एंड द पालवा वाज फाइनली डिफीटेड द चोला रूलर आदित्य वर्मन. चोला के आदित्य वर्मन को इन लोगों ने हराया था. ओके, सो पालवास आर द मोस्ट नोटेड फॉर देयर पैट्रोनेज ऑफ आर्किटेक्चर. पालवास आर्किटेक्चर को पैट्रोनेज किया था, लोगों ने काफी पेंटिंग्स और काफी टेम्पल्स बनाए हैं. आगे लग जाके हम लोग पढ़ेंगे. इनफैक्ट कांचीपुरम में इन्होंने बहुत सारे टेम्पल्स बनाए. कांचीपुरम वाज़ कैपिटल ऑफ पालवास. सो द फाइनेस्ट एग्जांपल बीइंग दिस शोर टेम्पल यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट इन द ममालापुरम. तो जो ममालापुरम बेसिकली है ये इन्हीं का एक किंग था, उसका नाम उसको ममाला के नाम से बुलाया था, उसके नाम से ममालापुरम सिटी बनी थी. ओके, तो सिटी में एक शोर टेम्पल बनाया गया था, एस एच ओ आर ई शोर टेम्पल. शोर टेम्पल का मतलब वो सी के शोर पे बनाया गया, इसलिए इसको शोर टेम्पल बोलते हैं. जैसे कि सोमनाथ टेम्पल, सोमनाथ टेम्पल इन गुजरात, दैट इज ऑल्सो ए काइंड ऑफ शोर टेम्पल बिकॉज वो सी के शोर पे बनाया गया. उस टेम्पल का नाम ही शोर टेम्पल था. और शोर टेम्पल को एक शोर टेम्पल नहीं, इंडिया में बहुत सारे शोर टेम्पल है जिनका नाम शोर टेम्पल इनको बोला जाता है. तो ये मत सोच रहा कि सिर्फ एक ही शोर टेम्पल इंडिया में. सो दिस शोर टेम्पल दैट वॉज क्रिएटेड इन ममालापुरम, दैट्स ए यूनेस्कोज वर्ल्ड हेरिटेज साइट. ओके, दैट वॉज constructed by the Palavas. In fact, next chapter में हम सिर्फ temples के बारे में पढ़ने वाले हैं. Don't worry, काफी temples आएंगे. The Palavas who left behind magnificent sculptures and temples established the foundations of medieval South Indian architecture. They developed the Palava script from which Granth ultimately descended. The Palava script gave rise to several other South East Asian scripts
चाइनीज ट्रेवल ये एक याद रखने वाली चीज है बिकॉज ये आई थिंक एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि ज्वेन जेंग इन कौन कौन सी सिटी में से पास हुए. आई थिंक ये 90s में मे बी अर्ली 2000s में क्वेश्चन आया था कि ज्वेन जेंग एक मैप दिया होता है. मैप में बेसिकली पूछा होता है ये सिटीज हैं तो इनमें से कौन सी 1, 2, 3, 4 करके सिटी के नाम नहीं लिखे हुए थे, मैप में बेसिकली शो किया होता. तो इस कौन कौन सी सिटी में से ये जो चाइनीज ट्रेवलर था ज्वेन जेंग कौन कौन सी सिटी में से पास हुए या कौन कौन सिटी से विजिट किए. सो वन ऑप्शन वाज द कांचीपुरम. और लोगों को डाउट होता है कांचीपुरम में ज्वेन जेंग ने विजिट किया था या नहीं किया था बिकॉज हम लोगों को पता है कि ज्वेन जेंग कब आया था. ओके, ज्वेन जेंग हर्षा के टाइम में आया था. ओके, और इससे पहले फाजियान आया था. फाजियान आया था चंद्रगुप्त के रैन में. ओके, गुप्ता के रैन में. और ये ज्वेन जेंग आया था हर्षा के रैन में. तो उसने सिर्फ हर्षा के किंगडम को ही विजिट नहीं किया था. ओके, ही आल्सो विजिटेड अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया एंड वन ऑफ द दैट पार्ट वाज कांचीपुरम. वो कांचीपुरम में पालवास के पास भी आया था. ओके, ज्वेन जेंग. सो उनकी हिस्ट्री भी इसने लिखी थी ज्वेन जेंग. So this is a brief history of the Palmas. And abhi Pandya aur Chola ki brief history dekh lete hain hum log. This is a brief history of Pandyas. So the Pandya dynasty also known as the Pandyas of Madurai. Because Madurai was the capital of the Pandya. Jaise Palmas ki capital thi Kanchipuram. Likewise the Pandyas ki jo capital thi that was Madurai. It was a dynasty of the South India. One of the three ethnically Tamil nine age. तमिल लाइनेज कौन कौन सी है? चोला, चेरा, पांड्या. उनमें से एक था पांड्या. ओके, अदर टू बीइंग द चोला एंड चेरा. द रूलर्स ऑफ द थ्री डायनेस्टीज वर रेफर टू एज द थ्री क्राउन्ड रूलर्स. थ्री क्राउन्ड रूलर्स मींस चोला, चेरा, पांडा ऑफ द तमिल कंट्री. नाउ अर्ली पांड्यास. अर्ली पांड्यास but from the 3rd century BCE to 3rd century CE. So, this period ke andar early Pandyas aaye the. They traditionally based at their original headquarters in the interior Tamil Nadu, Karur, Madurai and Uriyar respectively. Okay. So, ye teen capital thi inki. Ye teen inke headquarters the. Ye hum log padh chuke hain, hum log ko yaad hoga. Jab bhi hum log shuru karte the koi bhi topic तो मैं आपको ब्रैकेट में कैपिटल लिखवाता था कि कौन कौन से कैपिटल में वो लोग बेसिकली इस डायनेस्टी से रिलेटेड हैं. ये सब जो हम लोग पढ़ चुके हैं हिस्ट्री में इसको रिवाइज कर लेना आप लोग. सो पांड्या की ये तीन कैपिटल थी करूर, मदुराई एंड उरियार. ओके, द फ्रीक्वेंट कॉन्फ्लिक्ट्स बिटवीन द चेरा, चोला एंड पांड्या आर वेल डॉक्यूमेंटेड इन एनिशियंट द संगम लिटरेचर. तो जो संगम लिटरेचर लिखे गए थे ये अर्ली क्रिश्चियन सेंचुरीज में लिखे गए थे. ओके, इसका मतलब जैसे ही क्रिश्चियन एरा स्टार्ट हुआ, 0 AD स्टार्ट हुआ, तब ये संगम लिटरेचर लिखने स्टार्ट हो गए थे. एंड दीज आर द पोएट्री. ये तरह की पोएम्स हैं. ओके, तमिल में लिखी गई है ये पोएम्स हैं. एंड दीज पोएट्री टॉक्स अबाउट थ्री किंगडम एंड देयर राइवलरी. तीनों किंगडम्स की राइवलरी की बात करते हैं चोला, चेरा, पांड्या और उनके जो कल्चर था या उनकी इकोनॉमिक्स थी या कल्चर था उसके बारे में भी आप संगम लिटरेचर में लिखा गया है. ओके, एंड संगम लिटरेचर के ऊपर रिपीटेडली क्वेश्चंस आए हैं. नॉट ओनली प्री मेन से भी काफी क्वेश्चन आ चुके हैं संगम लिटरेचर के ऊपर. इट्स एवरग्रीन टॉपिक, हमेशा क्वेश्चन आते हैं. ओके, एंड इसको हम क्लास में अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं. द चेरास, चोलास एंड पांड्यास आर आल्सो कंट्रोल्ड द पोर्ट्स ऑफ. ये अभी यार याद रखने वाली चीज है. तो जो मुजिरी पोर्ट था, मुजिरी पोर्ट इज आल्सो कॉल्ड द मुजिरी पोर्ट. ओके, सो ये किसने कंट्रोल किया था? पांड्यास ने. ओके, कोरकाई एंड कावेरी रिस्पेक्टिवली फॉर द ट्रेड विद द ग्रीक रोमन वर्ल्ड. ओके, ये तीनों जो सॉरी ये जो तीनों पोर्ट्स हैं चेरा, चोला एंड पांड्या. तो चेरा ने किसको कंट्रोल किया था? मुजिरीस को. एंड पांड्यास ने किसको कंट्रोल किया था? कोरकाई को. एंड चोला ने कौन से पोर्ट कंट्रोल किया था? कावेरी, फॉर द ट्रेड विद द ग्रीक रोमन वर्ल्ड. जब हमने याद करो आप लोग जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि जो अर्ली क्रिश्चियन सेंचुरी थी उसमें तीनों जो किंगडम थे साउथ इंडिया के जो तीनों किंगडम थे चोला, चेरा, पांड्या इनका ट्रेड होता था रोमन एम्पायर के साथ. ओके, एंड दैट्स व्हाई दे दीस थ्री एम्पायर्स वर वेरी रिच. इसलिए काफी रिच होते थे. ये स्पाइसेस ट्रेड करते थे. ओके, स्पाइसेस के अलावा जो प्रेशियस स्टोन्स होते थे ये ट्रेड करते थे और वहां से लेकर के आते थे वाइन्स लेकर आते थे. ओके, रोमन्स से और भी चीजें होती थी जो वहां से लेकर आते थे. इनफैक्ट गोल्ड डेफिनेटली दे वर वेरी रिच बिकॉज उनको गोल्ड मिलता था बदले में. एंड वो लोग स्पाइसेस यूज करते थे कि वहाँ पर ठंडे इलाके होते थे और स्पाइसेस उसको बेसिकली गर्मी करते थे उनको.
That's why they traded spices with these three empires. Okay, ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं. So this was the time of early Christian century. Okay, and these were the three ports from which they were trading with the Roman Empire and Greek Empire also. And these three ports are that Cheras this trading with this Mujeres port, and the Cholas with the this Korkai, and the Pandyas with the Kaveri. So ये तीनों port ये यार ना हो. The Pandya chiefdom was famous for its pearl fisheries and silk industry. तो ये भी याद रखना आप लोगों को कि पांड्या किसके लिए फेमस है ट्रेड में, पर्ल फिशरीज के लिए एंड सिल्क इंडस्ट्री के लिए. एंड देन पांड्या रिवाइव्ड इन द 7th सेंचुरी एंड दे रूल्ड टिल 10th सेंचुरी सीरी. पांड्या बीच में एक बार डिक्लाइन हो गई थी, उसके बाद दोबारा से री इमर्ज हुए. इट वॉज रिवाइव्ड बाई द किंग कडुनगोन. In the Velvikudi inscription, a later copper plate, Kadungon, who was the founder of the later Pandyas, appears as a destroyer of the anti-Brahminical Kalbhara. इसी ने Kalbhara को basically मारा था, Kalbhara kings को. And Kalbhara kings were the anti-Brahminical kings. Okay, so who was the person? This was the person, Kadungon. Or this Velvikudi inscription जो है ये याद करना आपको. Velvikudi inscription जो है ये बात करता है कि कैसे कडुनगोन ने मारा था Kalbhara kings को. With the decline of the Kalbhara dynasty, the Pandyas grow steadily in power and territory, with the Cholas in obscurity in Uriyar. Cholas थे वो Uriyar में बेस थे basically. Tamil country was divided between the Palavas of Kanchi and the Pandyas of Madurai. From 6th century, 9th century CE, the Chalukyas of Badami, the Palavas of Kanchi and the Pandyas of Madurai dominated the politics of South India. तो ये 300 साल से 600 से 6th सेंचुरी से लेके 9th सेंचुरी से तक. ओके, सो दीस थ्री पावर्स वर प्रोमिनेंट. हु वर द पावर्स? चालुक्यस ऑफ बदामी, द पालवास ऑफ कांची एंड द पांड्यास ऑफ मदुराई डोमिनेटेड द पॉलिटिक्स ऑफ साउथ इंडिया. द बदामी चालुक्यस वर इवेंचुअली रिप्लेस्ड बाय द राष्ट्रकूट. हमने देखा था दांती दुर्ग ने किसको हराया? चालुक्यस को हराया. ओके, राष्ट्रकूट से द पांड्यास टुक ऑन द ग्रोइंग पालवास ambitions in South India, and from time to time also joined in alliances with the kingdom of the Deccan Plateau, such as with the Gandhars of Palakkad in late 18th century CE. उसके बाद आया था कि पांडे एक बार फिर एक डिक्लाइन हो गया था. देन 13th सेंचुरी में फिर ये रूल किया था. 13th सेंचुरी saw the rise of 7 prime Pandya lord emperors, Elarku Nayanar lord of all, who ruled the kingdom alongside other Pandya royals. Their power reached its zenith under Jatavarman Sundara I in the middle of the 13th century. So this is the brief history of the Pandya. Now we'll see the Chola. The Chola dynasty was ruled from the 3rd century BCE to 13th century CE. This was the, there were rulers of Chola dynasty. Ardent architecture is काफी मानी जाती है, and Ardent architecture भी काफी ज़्यादा इनका contribution है Chola dynasty का. And apart from that, they ruled the vast land. Not only in India, they also ruled in the Southeast Asia also. They ruled in the Sri Lanka also. That is why Chola dynasty is very much famous. And इनकी navy काफी strong थी Chola dynasty की. So Chola dynasty was a Tamil dynasty of southern India and one of the longest ruling dynasty in the world's history. The earliest datable reference to the Chola are in inscriptions from 3rd century BC left by Ashoka. So Ashoka inscriptions में भी Chola का जिक्र हुआ है. In fact, Chola Chola Panda तीनों का जिक्र हुआ है. Okay. And what was that rock edit in which they have talked about the Chola kingdom? That was the rock edit number 13, major rock edit number 13, in which Ashoka discussed about the Cholas as one of the three. In fact, not only Cholas, they also talked about the Chera and Pandya. Okay. This inscription, so at in the rock edit number 13, talks about the three kingdoms, that is Chola, Chera, Pandya. Okay. Despite these ancient origins, the period when it appropriate to speak a Chola empire only begins with the medieval Cholas in the mid 9th century. जो भी जो grandeur के लिए जाना जाता है Cholas, ये start हुआ था 9th century में, mid 9th century में. तो ये medieval जो Cholas थे उनका जो basically king था वो था राजा Chola, जिसने basically Chola kingdom को find किया. देखो Chola decline हो गया था again ancient Chola, and फिर medieval Chola में दोबारा re-emerge हुआ था under the reign of राजा Chola. And his successors, Rajendra Chola and Radha Raja Dhiraj Chola. Okay, ये जो दोनों बाप बेटे हैं राजा और Rajendra, they are very known for very
आर्ट एंड आर्किटेक्चर, उन्होंने काफी बड़े बड़े टेम्पल्स बनाए थे. इनफैक्ट बृहदेश्वर टेम्पल ऑफ थंजावुर, ओके, दैट वाज क्रिएटेड बाय द राजा राजा, एंड दिस टेम्पल इज आल्सो कॉल्ड द राजा राजा टेम्पल. ओके, देयर आर वेरी मेनी अदर टेम्पल्स व्हिच आर क्रिएटेड बाय दिस टू पर्संस, राजा राजा एंड राजेंद्र. एंड दी वीरा राजेंद्र चोला, दी कुलोथुंगा चोला, वन द डायनेस्टी बिकेमिंग मिलिट्री, इकोनॉमिक एंड कल्चरल पावर इन साउथ इंडिया एंड साउथ ईस्ट एशिया. During the period 1010-1153, the Chola territory stretched from the islands of the Maldives in the south to as far as the north of the banks of the Godavari River in the Andhra Pradesh. The Cholas left a lasting legacy. Their patronage of Tamil literature and their zeal in the building of temples has resulted in some great work of Tamil literature and architecture. The Chola school of art spread to Southeast Asia and influenced the architecture and the art of Southeast Asia. In later period, okay. So this is a brief history of this Chola Chola Pandya and these Palvas, okay. So ये आप लोगों को इसलिए पहले से history ताकि आप लोगों को ये समझ में आए कि ये painting कर रहे हैं तो कौन थे Chola और Pandyas कौन थे और Palvas कौन थे, okay. Without it, without having a political map in your mind, you cannot understand these things, okay. And that's why I have forced to tell these things. Although we have discussed all these things in your ancient history या medieval history, इसको हम देखते हैं, हम लोग आगे देखते हैं कि ये पेंटिंग कैसे कैसे बनाई थी पालवास ने, पांड्या ने और चोला ने. सबसे पहले हम बात करेंगे पालवास की, पालवास ने पेंटिंग कैसे बनाई. सो द पालवा किंग्स हु सक्सीडेड द चालुक्यास किंग्स ऑफ द साउथ इंडिया, ऑल्सो पैटर्न्स ऑफ आर्ट, महेंद्र वर्मा वन हु रूल्ड इन द 7th सेंचुरी वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर बिल्डिंग टेम्पल्स एट पन्ना मलाई, मंडागू पट्टू एंड कांचीपुरम. So this Mahendra Verma I was very famous king of Palavas who made the temples and various paintings in the Pannamalai, Mandakapattu and Kanchipuram. And Kanchipuram was the capital of the Palavas. So ye teen jagah pe kafi in logon ne temples banaye. The inscription at Mandakapattu, ye jo Mandakapattu ki baat ki thi hum logon ne abhi, uske andar ek inscription milta hai which mentions the Mahendra Verman I with numerous titles such as Mahendra Verman को इसने क्या क्या टाइटल दिए, जैसे कि हम लोगों ने बात की थी अशोका को, अशोका को उसके इंस्क्रिप्शन में क्या टाइटल दिया जाता था, क्या बोला जाता अशोका को उनके इंस्क्रिप्शन में. यस सर, देवप्रिय या कुछ इस तरह के नाम था, देवानाम प्रिया कुछ इस तरह से, प्रिया दसी इस तरह का नाम था, कुछ इस तरह से बोला जाता उनको. ओके, देवा नमा पिया, यस, ये इस तरह का नाम था उनका. तो इसी तरह से जो महेंद्र वर्मन वन थे उनके इंस्क्रिप्शन में महेंद्र वर्मन वन इज किंग ऑफ द पालवा किंगडम. ओके, एंड इन मंडागू पट्टू ये भी आता है कि कहां पर वो इंस्क्रिप्शन मिला था, मंडागू पट्टू में. उस इंस्क्रिप्शन में महेंद्र वर्मन को क्या बोला जाता था, विचित्र चित्त मतलब क्यूरियस माइंड, मतलब जो डिफरेंट सोचता है. ये सीता मसाल दिखा रखी है पेंटिंग्स, ये बाद में देखने लोग पांडे ने बनाई थी. सो विचित्र चित्र बोला गया महेंद्र वर्मन वन को इन दी इंस्क्रिप्शन ऑफ दी मंडागू पट्टू. इसके अलावा उनको और भी नाम दिए गए महेंद्र वर्मन को, वन इज दी चित्र कारकुली, टाइगर अमंग आर्टिस्ट, मतलब जो भी आर्टिस्ट है उनमें सबसे बड़ा आर्टिस्ट है ये चित्र कारकुली. देन चत्यकारी, टेम्पल बिल्डर, ये सब इनको नाम दिए गए थे, इसको महेंद्र वर्मन वन को. He shows interest in art activities. The paintings in these temples too were done at his initiative, though only fragment remains. तो इस पर्सन ने काफी सारे पेंटिंग्स भी बनवाई, काफी सारे टेम्पल्स बनवाए महेंद्र वर्मन वन ने, एंड दैट्स व्हाई ही वाज नोन बाय दीज नेम्स. ओके, राम सियार ने इसके है, इसके मंडागू पट्टू में इंस्क्रिप्शन मिला. एंड इस तरह से मंडागू पट्टू के अलावा पन्ना मलाई में पेंटिंग मिली है, पन्ना मलाई में फीमेल डिविनिटी की पेंटिंग मिली है. पेंटिंग्स एट द कांचीपुरम टेम्पल वर पैट्रोनाइज्ड बाय द पालवा किंग राजसिंह. तो मंडागू पट्टू में महेंद्र वर्मन की पेंटिंग्स, महेंद्र वर्मन ने पेंटिंग बनवाई थी, पर कांचीपुरम में सबसे फेमस जो पेंटिंग्स है वो है राजसिंह. राजसिंह वॉज अनदर किंग ऑफ द पालवा किंगडम. ओके, ओनली ट्रेसिस ऑफ पेंटिंग्स रिमेन now which depict Somaskanda.
उनमें से सोमा पिंड कांडा की पिंडी सबसे काफी फेमस है जो कि कांचीपुरम में मिलती है आप लोगों को, ओके, जिसने बनाई थी राज सिंह ने बनाई थी। और सोमास कांडा का मतलब क्या है, सोमास कांडा में क्या होता है बेसिकली, ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, सोमास कांडा इसमें क्या होता है, इसमें शिव पार्वती बैठे होते हैं, ओके। देखो सोमास कांडा के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में दिखा रखा है आप लोगों को, दैट सोमास कांडा इज ए पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ शिवा विद हिज कंसोर्ट, कंसोर्ट मतलब उनकी वाइफ पार्वती, एंड उनके बीच में सन बैठा हुआ दैट इज स्कंदा, उसको स्कंदा के नाम से बोला गया, मे बी इज ए कार्तिकेयन, बिकॉज साउथ इंडिया में कार्तिकेयन को काफी बेसिकली माना जाता है, तो स्कंदा इज नथिंग बट कार्तिकेयन, तो शिवा पार्वती एंड कार्तिकेयन, कार्तिकेयन सेंटर में बैठा हुआ बीच में। दिस फैमिली ग्रुप डिपिक्शन ऑफ शिवा ओरिजिनेटेड ड्यूरिंग द 6th 8th सेंचुरी सीई ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ द पालवा इन साउथ इंडिया। ये क्वेश्चन तो सिंपल ये आ सकता है, जो सोमास कांडा की पेंटिंग है वो कौन सी डायनेस्टी से लिंक्ड है, सो दे आर लिंक्ड विद द पालवा डायनेस्टी फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकंड क्वेश्चन ये आ सकता है कि इसका डिस्क्रिप्शन, जैसे सोमास कांडा का मतलब क्या होता है, तो उसमें शिव पार्वती एंड देयर सन दैट देयर चाइल्ड दैट इज स्कंदा। थर्ड चीज ये पूछ सकते हैं वो लोग किस जगह पे ये पेंटिंग मिली है, दैट इज द कांचीपुरम। एंड फोर्थ चीज ये पूछी जा सकती है कि कौन से किंग ने इसके लिए पैट्रोनाइज किया था पेंटिंग्स को, एंड द किंग इज द राज सिंह ऑफ द पालवा। तो ये सारी चीजें पूछी जा सकती हैं। तो मेरे पास एक इमेज भी आप लोगों को दिखाने के लिए, दिस आई होप कि आप लोगों को इमेज आ गई होगी, दिख रही होगी, ओके। तो ये देखो, ये शिव भगवान बैठे हुए हैं राइट में और लेफ्ट में पार्वती हैं, और ये बेसिकली एक ब्रॉन्ज इमेज है, ओके, इट्स नॉट ए पेंटिंग, ये ब्रॉन्ज इमेज है, बट मैंने आपको रिप्रेजेंटेशन दिखाना था कि कैसे दिखते हैं, ओके, बिकॉज जो पेंटिंग्स है वो काफी फेडेड अप हो चुकी है, काफी फेड हो चुकी है, उसमें आपको कुछ नहीं दिखेगा, सो इसलिए मैं आप लोगों को ये ब्रॉन्ज इमेज दिखा रहा हूँ। तो ही इज दिस इज ए शिव एंड पार्वती एंड दिस स्कंदा चाइल्ड, ओके। So now we'll move ahead. Okay. So इस सोमास कांडा के बारे में थोड़ा देखते हैं, इसको डिटेलिंग करते हैं इसकी। The faces are round and large. तो जो शिव पार्वती जो बने हुए थे उनके फेस राउंड थे और लार्ज थे। Lines are rhythmic with increased ornamentation when compared with the paintings of earlier periods. Okay. तो जो इनकी पेंटिंग थी काफी ornamented थी, जो पहली जो पेंटिंग थी उससे ज्यादा ornamented थी, ज्यादा स्टाइलिश। डिपिक्शन ऑफ टोर्सो स्टिल रिमेंस लाइक द अर्लियर स्कल्पचर ट्रेडिशन बट इज एलोंगेटेड। टोर्सो वैसे दिखता था, टोर्सो प्लेन ही बनता था, पहले के भी प्लेन ही बन रहा है, पर टोर्सो में भी क्या कर दिया, थोड़ा सा बड़ा कर दिया, एलोंगेटेड कर दिया, मतलब एक तरह से भगवान थोड़े से बड़े हो गए, बिकॉज हाइट भी ज्यादा हो गई। कहां पर, साउथ इंडिया में पालवास के केस में, ओके। पेंटिंग्स की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, उसके आगे चलते हैं। When Pandyas came to power, they too patronized art. उन्होंने भी अब पालवास के बाद में पांड्या पढ़ रहे हैं हम लोग। So पांड्या ने भी आर्ट को पैटर्नाइज किया एंड तिरुमलाईपुरम केव्स। तिरुमलाईपुरम केव्स में ब्राह्मणिक रिलीजन की आपको पेंटिंग्स मिलेंगी, ओके, तिरुमलाईपुरम केव्स। बट सीतानवसाल में मिलेंगे आपको जैना केव्स। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं ऑलरेडी, प्रीलिम में एक ऑप्शन में चैप्टर में आई थिंक था ये सीतानवसाल paintings that is related to the Jainism, okay, Jainism se related karte hain. A few fragmented layers of paintings can be seen in the Tirumalaipuram in Sitanavasal. The paintings are visible on the ceilings of shrines in verandas and on the brackets. On the pillars of the veranda are seen dancing figures of celestial nymphs. The contours of figures are firmly drawn and painted in vermilion red or on a lighter background. The body is rendered in yellow with subtle modeling, supple limbs, expression on the faces of dancers, rhythm in their swaying movement. All speak of the artistic skill in creative imagination in visualizing the forms in this way. The Pannamalai ki basically painting hai Devi ki, okay. सो ये जो पांड्यास की जो पेंटिंग्स है उसमें जो आईज थी वो काफी एलोंगेटेड थी, थोड़ा सा बड़ी थी आईज, एलोंगेटेड करके दिखाया हुआ था।
and the face was protruding. बाहर निकला हुआ था फेस इनके पेंटिंग्स में. दिस फीचर इज ऑब्जर्व्ड इन मेनी सब्सिक्वेंट पेंटिंग्स इन द डेक्कन एंड द साउथ इंडिया. तो ये जो चीजें हैं कि आईज एलोंगेटेड होना, अभी आप देखोगे साउथ इंडिया में जितने भी पेंटिंग्स है या स्कल्पचर्स है नटराज की, अगर आप चोला के नटराज की बेसिकली इमेजेस भी देखेंगे, दीज दीज आईज ऑफ दिस ऑल दीज इमेजेस वर दी एलोंगेटेड, थोड़ी बड़ी बड़ी आईज होती है. अब जिनके डांस फॉर्म्स होते हैं चाहे भरतनाट्यम है या कथकली है, ये सारे डांसेस में आप देखोगे तो इनकी जो आईज होती थी वो जानबूझ के ऐसे आर्टिफिशियल एक एलोंगेटेड करने वाला एक करके उनको एक इस तरह से इनको इनका मेकअप किया जाता था इनका, ओके, ताकि आईज में बड़ी बड़ी लगी. ओके, तो इसको ऐसे याद रखना आप लोग कि जो भी साउथ इंडिया की जो बेसिकली पेंटिंग्स है उनकी जो आईज थी वो काफी एलोंगेटेड होती थी, उनका जो फेस था वो प्रोटीडिंग होता था, थोड़ा सा बड़ा बड़ा दिखता था. ओके, सो इस तरह का मेकअप भी करते हैं ये लोग जब डांस, ये क्लासिकल डांस करते हैं. ओके, so this feature is observed in many subsequent paintings in the Deccan and the South India. So the tradition of the building temples and embellishing them with carvings and paintings continued during the reign of the Chola kings who ruled over the region from the 9th to 13th century. So we Chola ki baat kar rahe hain hum log, Pandya ke baad. So Cholas also were the patronage of the art and architecture and definitely the paintings. But it was in the 11th century when the Cholas reached their zenith of power. The masterpiece of the Chola art and architecture began to appear, the temples of Vridheshwar at Thanjavur. Thanjavur is the capital of the Chola kingdom, as we know. So in there was a temple of Vridheshwara. The Vridheshwara temple is also known as the Rajaraja temple. And it was a very large temple. Okay? And the temple of the Gangaikonda Cholapuram and the Darasuram in Tamil Nadu were built during the reigns of Rajaraja Chola and his son Rajendra. And राज राज चोला सेकंड रिस्पेक्टिवली. ये तो रिस्पेक्टिवली का मतलब कि ये तीन टेम्पल आप याद रख लो कि जो बृहदेश्वर टेम्पल है या जो उसको राजा राजा टेम्पल भी बोला जाता है, दैट टेम्पल वाज कंस्ट्रक्टेड बाय द राजा राजा. एंड दिस गंगाईकोंडा चोलापुरम, ये टेम्पल किसने बनाया? राजेंद्र चोला, राजेंद्र चोला. एंड जो थर्ड टेम्पल है दारासुरम इन तमिलनाडु, ये किसने बनाया था? राजे राजा चोला सेकंड. ये याद रखना आप लोग. और गंगाईकोंडा चोलापुरम ये एक नई सिटी बनाई थी इन लोगों ने, गंगाईकोंडा चोलापुरम ने एक सिटी बनाई थी. इसका मतलब क्या था कि गंगाई मतलब जिसने गंगा पर, जो गंगा का एरिया है उसके ऊपर विजय पा ली है. ओके, वो चोला किंग जिसने गंगाई को, कोंडा मीन्स दैट ही विन वॉन ओवर द गंगा एरिया. सो गंगाईकोंडा चोलापुरम, पुरम मीन्स सिटी. सो गंगाईकोंडा चोला बोला जाता था राजेंद्र को. राजेंद्र का नाम अल्टरनेट नेम क्या है? गंगाईकोंडा चोला. और इसने इसी नाम से उसकी जो सिटी बनी थी दैट वाज गंगाईकोंडा चोलापुरम. सो राजेंद्र अटैक्ड द नॉर्दर्न इंडियन किंगडम्स. तो नॉर्थ इंडिया में इन्होंने अटैक किया था राजेंद्र ने, चोला ने. एंड ही रीच्ड एज फार एज द अप टू द रिवर ऑफ गंगा, बिकॉज ही रीच्ड एट द अप टू द रिवर ऑफ गंगा, दैट इज व्हाई ही इज कॉल्ड द गंगाईकोंडा चोला. And a city formed by the Rajendra is called the Gangaikonda Cholapuram. So Gangaikonda Cholapuram jo bhi temples hai wo kisne banaye hain? Rajendra ne. Okay, and third is the Darasuram temple in Tamil Nadu, that is made by the Raja Raja Chola. Okay, Chola paintings are seen in Nartamalai, the most important are those in the Vridheshwara temple. So ye do places ki jo paintings hai wo kafi famous hai. The upper layer was painted during the Naik period. अभी जो चोला चोला ने जो पेंटिंग बनाई थी उसके ऊपर एक और पेंटिंग बन गई थी. ओके, और वो किसने बनाई थी इनके ऊपर जो पेंटिंग्स बनाई थी, इनके पेंटिंग्स के ऊपर वो थे बनाए थे नायक ने. और नायक इनके बाद आए थे चोलास के बाद इसी एरिया में. और वो कब आए थे? 16th सेंचुरी में, जब तक चोला डिक्लाइन हो चुके थे. चोला के डिक्लाइन होने के बाद आए उस पीरियड में उस एरियाज में नायक. और नायक के एक पर्टिकुलर डायनेस्टी नहीं थी, नायक बहुत सारी डायनेस्टी थी, वो छोटे छोटे ग्रुप्स थे एक तरह से, उनको बेसिकली नायक बुलाया जाता था. सो दिस नायक ऑल्सो मेड पेंटिंग्स over the paintings of the, जैसे बृहदेश्वर टेम्पल में एक पेंटिंग बनी हुई उसके ऊपर नायक ने आगे एक और पेंटिंग बना दी. ओके, दिस वर थिंग्स वर हैपेंड. सो द पेंटिंग्स वर एग्जीक्यूटेड ऑन द वॉल्स ऑफ द नैरो पैसेज सराउंडिंग द श्राइन. द लेयर्स ऑफ द पेंटिंग्स आर फाउंड व्हेन दे आर डिस्कवर्ड. द अपर लेयर वाज पेंटेड ड्यू द नायक पीरियड इन द 16th सेंचुरी. Thanks to the cleaning of the surface, painting examples of the great tradition of the painting of the Chola period were unveiled.
The paintings show narrations and aspects related to the Lord Shiva, Shiva in Kailash, Shiva as Tirupranthaka, Shiva as Nataraj, a portrait of the patron Rajaraja and his mentor Kuru or dancing figures. These are paintings basically milti hain, Cholas ki. So aage padhte hain hum log Vijayanagara murals. So Vijayanagara was also an empire that was in the medieval India. Medieval India ye South India mein do empire famous the. पलवस के बाद जो उनका एरिया था वहां पर कौन सा डोमिनेट करने लग गया था डायनेस्टी, दैट वाज विजयनगर डायनेस्टी. इसी तरह से जो डेक्कन एरिया था, जो कर्नाटक के आसपास का एरिया था, वहां पर जो डोमिनेट करता था, दैट वाज बहामनी किंगडम. इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं. व्हाट इज बहामनी किंगडम, व्हाट इज विजयनगर एम्पायर, दैट वाज एम्पायर दैट वाज एस्टैब्लिश्ड इन द मिडिवल इंडिया. ओके, एंड इनफैक्ट मुगल्स इन दिस दिल्ली सल्तनत के टाइम बेसिकली ये जो एम्पायर्स थे, इसके सब हम पढ़ चुके हैं मिडिवल इंडिया में. एंड इनफैक्ट क्वेश्चन भी आया था, कृष्ण देव राय का क्वेश्चन आया था मेंस में. ओके, विजयनगर एम्पायर का कृष्ण देव राय, ही वाज नोन फॉर हिज पेंटिंग्स एटसेट्रा. ओके, आई थिंक आप लोगों ने किसी ने आंसर भी लिखा था, मे बी शालू ने एक आंसर भी लिखा था कृष्ण देव राय ने राय के ऊपर. ओके, सो विजयनगर एम्पायर के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ हिस्ट्री देख लेते हैं फटाफट से. सो दिस एम्पायर इज ऑल्सो कॉल्ड द कर्नाटा एम्पायर एंड द किंगडम ऑफ बिसनेगर बाय द पोर्तुगीज. इसको पोर्तुगीज ऐसे बोलते हैं, किंगडम ऑफ बिसनेगर. ओके, एंड कर्नाटा एम्पायर, ऑल दिस एम्पायर नथिंग बट विजयनगर एम्पायर. सो इट वाज बेस्ड इन द डेक्कन प्लेटू रीजन इन द साउथ इंडिया. इट वाज एस्टैब्लिश्ड इन द 1336 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था बाय द हरिहरा वन एंड हिज ब्रदर बुक्का. सो हरिहरा और बुक्का दोनों ने मिलकर, दोनों भाई थे और दोनों ने मिलकर ये किंगडम बनाया था. और इनकी जो डायनेस्टी थी संगम डायनेस्टी थी. संगम लिटरेचर इज अ डिफरेंट थिंग. संगम लिटरेचर आया था अर्ली क्रिश्चियन सेंचुरीज में और इनकी डायनेस्टी का नाम था कॉन्स्टेंटिन का नाम, डायनेस्टी का नाम भी संगम था. सो दे बिलोंग टू संगम डायनेस्टी, बोथ दिस ब्रदर बिलोंग टू संगम डायनेस्टी. विजयनगर एम्पायर डिस्क्रिप्शन बोला जाता है क्योंकि विजयनगर इन्होंने एक सिटी में, इन्होंने एक कैपिटल सिटी थी विजयनगर की, इसलिए. सो द एम्पायर रोज टू प्रोमिनेंस एज ए कल्मिनेशन ऑफ अटेम्प्ट्स बाय द साउथर्न पावर्स टू वार्ड ऑफ इस्लामिक रिवर्जन्स बाय द एंड ऑफ 13th सेंचुरी. सो ये ब्राह्मणिक रिलीजन को फॉलो करने वाला एक बेसिकली डायनेस्टी थी, एम्पायर था. एंड इसलिए उन्होंने काफी टेम्पल्स भी बनाए विजयनगर एम्पायर ने, काफी टेम्पल्स बनाए जो भी बेसिकली ब्राह्मणिक रिलीजन को फॉलो करने वाले टेम्पल्स बनाए. ओके, इसके अलावा जो ब्राह्मणिक किंगडम था या जो दिल्ली सल्तनत थे, ऑब्वियसली दे मेड दिस टाइम मॉस्क, उन्होंने काफी मॉस्क आर्किटेक्चर इंडिया में स्टार्ट हो गया था. बट यस, in that time also there was a dynasty who made the Hindu temple, that was a Vijayanagara empire, and it lasted until 1646. So 1333 se 1646 ke beech mein unhone basically rule kiya tha. And they were when they were powers declined after the battle of Palikota. Aap log yaad hoga hum log ne padha tha battle of Palikota ke bare mein. And that battle was fought between the Vijayanagara empire and the Bahamani kingdom. And Bahamani kingdom, at that time Bahamani kingdom was divided into the five parts divided ho gaye. Uske baad usme se do mil gaye to wapas teen ban gaye. To Bahamani kingdom teen ban gaye, to teenon ne milke basically isko haraya tha, usko kisko, Vijayanagara empire in the year of 1565. Okay, yaad hai aap logon ko wo teen empire kon kon se the? Ki pehle Bahamani kingdom mein kon se panch rulers the, panch dynasty bani, fir uske baad पांच में से फिर वो तीन बन गई थी. याद है किसी को? Anybody? तो ये सब चीजें आप लोग याद करो. बेरार, बिदार, गोलकुंडा. यस, अहमदनगर था पांचवा. तो बिदार जो था, बिदार वॉज मिक्सड विद दी बीजापुर. बिदार था जो बीजापुर से मिल गया था, एंड दिस बेरार वॉज मिक्सड विद दी अहमदनगर. ओके, तो ये दो इसमें मिल गए थे. उसके बाद फिर तीन बन गए थे. ओके, That was Golconda, Bijapur and Ahmednagar. ये तीन बन गए थे. उन तीनों ने मिलके बेसिकली इसको हराया था.
okay, in the Battle of Kalikota. So by the combined armies of the Deccan Sultanates, the empire is named after its capital city of Vijayanagara, whose ruins surround the present-day Hampi. So Hampi ki capital thi, Vijayanagara Empire ki. Now a world heritage site in Karnataka, India. So in Hampi mein kafi temples banaye the, kafi sculptures banaye the. We will see next chapter, temples of Hampi. Okay. और वो किसने बनाए थे? विजयनगर एम्पायर ने बनाए थे। जब भी कांचीपुरम के टेम्पल्स की बात आएगी तो वो किसने बनाए थे? पालवास ने। और जब भी हम्पी की बात आएगी तो किसने बनाए थे? विजयनगर ने। और यदि कोई बदामी के टेम्पल्स की बात करता है, बदामी के टेम्पल्स या एहोल के टेम्पल्स, AIHOLE, बदामी और एहोल के टेम्पल्स बनाए थे चालुक्यस ने। ओके, तो ये सब चीज याद रखना आप लोग। जैसे थंजावुर की बात आएगी तो वो चोला में चोला कैपिटल थे, चोला ने बनाए थे वहां पर। So Hampi is a world heritage site and these temples were made by the Vijayanagara Empire. The empire's legacy includes many monuments spread over South India, the best known for which is the group of Hampi. Different temple building traditions of South and Central India came together in the Vijayanagara architecture style. The synthesis inspired architectural innovation in Hindu temples construction. Efficient administration and vigorous overseas trade brought new technologies such as water management systems of irrigation. The empire's patronage enable fine arts and literature to reach new hearts in Kannada, Telugu, Tamil and Sanskrit. Char language kai logon ne use kiya tha. While Carnatic music evolved into its current form. So Carnatic music, although it started to form in earlier age, but yes, in Vijayanagara Empire, the Carnatic music was evolved, further evolved. And that the present Carnatic music which we use is, that comes from the Vijayanagara Empire. So the Vijayanagara Empire created an epoch in South Indian history that transcended regionalism by promoting Hinduism as a unifying factor. So this Vijayanagara Empire, Vijayanagara dynasty is known for the various, there are various activities in the temple building as well as in the various art and culture. Okay. So the paintings of Brihadeshwara temple exemplify the stylistic maturity of artists involved over the years. Seamlessly refined flow of lines, supple modeling of figures. ये भैया लेपाक्षी टेम्पल है, काफी फेमस है विजयनगर में, दैट इज आल्सो फाउंड बाय दिस विजयनगर एम्पायर्स। दक्षिणा मूर्ति की इमेज है, दक्षिणा मूर्ति इन द विजयनगर, दैट इज नोन एज लेपाक्षी टेम्पल। ये नेक्स्ट चैप्टर में आएगा आपके लेपाक्षी टेम्पल के बारे में। So elongation of the physiognomic features of human figures, all this represent the perfection the Chola artist had achieved during the period on the one hand and the phase of the transition on the other. With the decline of power of the Chola dynasty, 13th century, the Vijayanagara dynasty came to power in the 14th to 16th century and captured and brought under its control the region from Hampi to Trichy, with Hampi serving as its capital. So in the capital, the Hampi. तो काफी बड़ा एरिया इनके अंडर में था। सो मेनी पेंटिंग्स सर्वाइव्स इन नंबर ऑफ टेंपल्स। द पेंटिंग्स एट तिरुपराकुरम कुन्नम नियर त्रिची डन इन द 14th सेंचुरी रिप्रेजेंट द अर्ली फेज ऑफ द विजयनगर स्टाइल। सबसे पहले जो पेंटिंग स्टार्ट किया, इस जगह बनाना स्टार्ट किया, तिरुपराकुरम नियर त्रिची एंड इन हम्पी द विरूपक्ष टेम्पल। जो विरूपक्ष टेम्पल है वो हम्पी और विजयनगर विजयनगर रूलर्स ने बनाया था। ये टेम्पल Virupaksha temple, and this temple has paintings on the ceiling of its mandap narrating events from the dynastic history and episodes from the Ramayana and Mahabharata. So Virupaksha temple mein Ramayana aur Mahabharata ke scenes aapko dekhne ko milenge basically. And where is Virupaksha temple? Virupaksha temple is in the Hampi. Hampi mein. Among the important panels are the ones which show Vidyaranya, the spiritual teacher of Bukkaraya Harsha, being carried in a plain queen in a procession, and the incarnations of Vishnu. The faces of figures are shown in profile with large frontal eyes. The figures have narrow waist. So inki jo waist thi wo narrow ho gayi hai. Dekha apne Mathura ke humne dekhi jo artist jo sculptures dekhe the, hum logon ne unme thoda sa shreer bhari tha unka. Okay, but yahan par jo South India mein jo abhi ye figures dekhne ko mil rahe hain, to wahan par inki jo waist hai wo नैरो हो गई, ओके? और जो आईज है वो काफी फ्रंटल हो गई, काफी प्रोट्रूडिंग हो गई। इन लेपाक्षी नियर हिंदूपुर इन प्रेजेंट आंध्र प्रदेश देयर आर ग्लोरियस एग्जांपल्स ऑफ विजयनगरा पेंटिंग्स ऑन द वॉल्स ऑफ द शिवा टेंपल। इन कीपिंग विद द ट्रेडिशन द विजयनगरा पेंटर्स इवॉल्वड अ पिक्टोरियल लैंग्वेज वेयर इन द फेसेस आर शोन इन द प्रोफाइल
and figures and objects two-dimensionally, lines become still but fluid. Compositions appear in rectilinear compartments. These stylistic conventions of the preceding centuries were adopted by the artists in various centers in South India since the pages of Naika period. So pages of the Naika dynasty in the 7th and 8th century is seen in the Tirupakkuranam. जब नायका पेंटिंग के बारे में कारण बात करने लगी हम लोग विजयनगर में बात आया था नायक डायनेस्टी ओके सो ये उसी ऑर्डर में बेसिकली पेंटिंग्स आ रही हैं तो विजयनगर के बाद आया नायक्स ओके तो नायक्स के बारे में एक थोड़ा सा ब्रीफ भी देख लेते हैं हम लोग कौन थे नायक्स सो नायक डायनेस्टी इमर्ज्ड ड्यूरिंग द काकातियाज एंड विजयनगर एम्पायर The Nayaks were originally military governors under the Vijayanagara Empire. So, Vijayanagara Empire ke hi military governors the, ye jo Nayaks the. After the Battle of Talikota 1565, when this Vijayanagara was defeated by the joint power of the Bahmani kingdoms, several of them declared themselves independent. So, ye jo Nayaks and military jo ruler the, unhone apne aap ko independent ghoshit kar liya tha. Aur ye jo Nayaks the, ye ek particular dynasty nahi thi. Bahut sare Nayaks ke unhone alag alag area mein jo rule karte the, usko basically Tirupakkuranam Paintings are found of two different periods of the 14th and 17th century. Early paintings depict scenes from the life of Vardhaman Mahavir. Okay, the Nayak painting ki baat kar rahe hain hum log. So Vardhaman Mahavir ki painting bhi banayi thi in logon ne. And Nayak paintings depict episodes from the Mahabharata and Ramayana. Okay. And also scenes from the Krishna Leela. So Krishna Leela aur Mahabharata aur Ramayana ke scenes inhone banaye. In Tiruvarur, there is a panel narrating the story of Muchukunda in Chidambaram. Chidambaram is a city. In Chidambaram, there are panels of paintings narrating stories related to Shiva and Vishnu. Shiva as a Bhikshantanta Murti. Okay. Bhikshantan Murti and Vishnu as a Mohini. These are paintings basically aapko Chidambaram mein dekhne ko milenge. Okay. Ye isko mark kar lete hain, highlight kar lete hain. It could be important. So, Chidambaram ke temple mein basically aapko ye panels aapko dikhne mil jayenge. Shiva aur Vishnu ke. Shiva as the Bhikshatan Murti and Vishnu as Mohini. In the Shri Krishna temple at Chengam in Arcot district, there are 60 panels narrating the story of the Ramayana which represent the late phase of Nayaka painting. So, this Shri Krishna temple at Chengam is the late phase of Nayaka paintings, where you can find the scene of Ramayana. So the example cited above suggests that Nayaka paintings were more or less an extension of the Vijayanagara. Basically, ये विजयनगर के ही military governors थे, इसीलिए basically इनका जो painting देखने को मिलेंगी आप लोगों को नायका की, वो विजयनगर जैसे ही होंगी, उन्हीं का basically इन्होंने adopt किया था style. So with minor regional modifications and incorporations, the figures mostly in profile are set against a flat background. Male figures are shown slim-waisted. Sorry, figures in South India mein thoda sa waist kam ho gayi hai. But with a less heavy abdomen as compared to those in Vijayanagara. So ye Vijayanagara se bhi jyada slim ho gaye hain Nayaka's ke paintings. Okay. The artist, as in the previous centuries and following traditions, has tried to infuse movement and make the space dynamic. The paintings of Nataraj at Tiruvalanjali is a good example. So, yahan par Tiruvalanjali mein aapko Nataraj ki painting milti. So Kerala murals. So Kerala paintings during this period from the 16th to the 18th century wore a pictorial language and technique of their own, while discriminately adopting certain stylistic elements from Nayak and Vijayanagara schools. तो केरल में जो मुराल्स बनी है वो इनसे इन्फ्लुएंस्ड है नायक्स और विजयनगर से. द पेंटर्स इवॉल्वड अ लैंग्वेज टेकिंग क्यूज फ्रॉम कंटेंपरेरी ट्रेडिशंस लाइक कथकली एंड कलाम जुथू. तो इसकी ये जो कथकली और कलाम जुथू की बेसिकली आपको स्टाइल्स इसमें मिलेंगे आप लोगों को केरला पेंटिंग्स में. ओके,
और इसके अलावा फ्लोर पेंटिंग्स भी मिलती हैं केरला में आपको, ओके, रिचुअल फ्लोर पेंटिंग्स ऑफ केरला। तो ये जो रिचुअल्स है जैसे फ्लोर को पेंट करना, ये इवन मॉडर्न डेज में भी लोग यूज करते हैं, इनफैक्ट साउथ इंडिया में तो डेफिनेटली यूज करते हैं, बट यस इन नॉर्दर्न इंडिया ऑल्सो वी यूज दिस फ्लोर पेंटिंग फॉर द रिलीजियस पर्पजेस। जैसे हमने वॉल पेंटिंग की बात की थी, आज भी हम लोग दिवाली के टाइम या दशहरा के टाइम में कुछ लोग गेरू से इसके कुछ या वॉल को पेंट करते हैं, ओके, बट यस दीज ट्रेडिशंस आर स्टिल गोइंग ऑन। सो इन केरला द फ्लोर पेंटिंग वॉज ऑल्सो वेरी मच फेमस, ओके। So using vibrant and luminous colors representing human figures in three dimensionality, most of the paintings are seen on the walls of shrines and cloister walls of temples and some inside palaces. Thematically too, paintings from Kerala stand apart. Most of the narrations are based on those of sorts from the Hindu mythology, which were popular in Kerala. The artists seem to have derived their sources from oral traditions and local versions of the Ramayana and the Mahabharata for painted narrations. More than 60 sites have been found with mural paintings. Okay. More than 60 sites have been found with mural paintings, which include three palaces: Dutch Palace in Kochi, Krishnapuram Palace in Peyyamkulam, and the Padmanabharampuram Palace. Okay. Among the sites where one can see the mature phase of Kerala's mural painting traditions are this. Pundarikapuram, Krishna temple. So the most famous painting tradition was found in the Pundarikapuram Krishna temple and the Panaya Narkavu and the Tirukodithanam and the Tiruprayar Shri Rama temple and the Tirusura Vadakunthan temple. So maybe I'm not pronouncing rightly, but these are the famous temples of the Kerala, Kerala mural paintings. In fact, they have shown this one kind of painting that is Krishna playing flute accompanied by the Gopikas Krishna temple. So, jo Pundarikapuram jisme Krishna temple hai wahan par ye famous painting hai, okay. Even today we observe the natural mural paintings on interior and exterior walls of houses in villages or havelis is prevalent in different parts of the country. These paintings are usually made by the woman either at the time of ceremonies or festivals or as a routine to clean and decorate the walls. Some of the traditions forms of murals are pithoro in parts of Rajasthan. ये question आ सकता है जैसा, मैं तो ये आया भी था question, pithoro painting Rajasthan. तो ये जो traditions हैं, traditional paintings को बोलते हैं, customary paintings बोलते हैं, ये आ सकता है कौन सी painting कहाँ पे है? Pithoro Rajasthan में use होती है और Gujarat में use होती है. Mithila painting ये जो local paintings हैं, okay? Pithoro is used in Rajasthan and Gujarat. Mithila is in the northern Bihar region and the Varli paintings in Maharashtra. Or simply paintings on the walls be it in a village of Odisha or Bengal, Madhya Pradesh or Chhattisgarh. So ये वो जो paintings हैं, ये लोग घरों में painting करते हैं या traditional paintings हैं हमारी, okay? वो कौन कौन सी हैं? राजस्थान गुजरात में पिथोरो यूज होती है, मिथिला पेंटिंग नॉर्दर्न बिहार में, वार्ली इन दी महाराष्ट्र, सिंपली पेंटिंग्स ऑन दी वॉल्स मेड इन अ विलेज ऑफ ओडिशा और बंगाल, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। ये आप लोग याद रखना, आई थिंक इसका भी क्वेश्चन आया था पिथोरो के ऊपर, मे बी नहीं आया तो मे बी आ जाए इसका। ओके, तो याद रखना कि जो ट्रेडिशनल पेंटिंग्स हैं उनके एग्जाम्पल याद रखना, पिथोरो इज फाउंड इन दी राजस्थान गुजरात, मिथिला इन नॉर्दर्न बिहार एंड वार्ली इन दी महाराष्ट्र। सो दिस इज इट विद दिस चैप्टर, ओके, दिस इज एंड ऑफ दिस चैप्टर। So I hope that you got, इतना बड़ा नहीं था चैप्टर इसलिए हमने इसको एक लेक्चर में कर लिए। सो दिस चैप्टर वाज ऑन द मुराल पेंटिंग, सो द पेंटिंग्स व्हिच आर ड्रॉड ऑन दिस दिस वॉल्स, ओके, एंड यस इन द वेरी साउथ किंगडम दिस डायनेस्टीज हु यूज्ड दिस मुराल पेंटिंग्स, ओके, एज देयर आर्ट एंड कल्चर। यस, एनी क्वेश्चन और एनी सजेशन यू वांट टू टेल मी? Yes, anything you want to ask or suggest or anything. So actually, मैंने आप लोगों को शेयर की थी, मैंने फेसबुक पे भी कल शेयर किया था आप लोगों के साथ, if you have joined my Facebook page. So वहाँ पर मैंने आप लोगों को ये एक मैसेज दिया था कि that एग्जाम आप लोगों का 31st of May को ही हो रहा है, अभी तक की जो हमारे पास रिपोर्ट है या अभी तक का जो न्यूज़ आइटम्स आ रही हैं, ओके, सो देर इज नो वे दैट एग्जाम विल बी डिलेड,
by a single day. So your exam is on 31st of May only. So make sure that you are reading as per that your plan, that exam will be on 31st of May. Okay. So please, उसी हिसाब से आप लोग अपनी तैयारी रखो और make sure that you will use this time as at your maximum. Okay. Brief एक बार अच्छे से दे ले हम लोग. डोंट वरी, मेंस के लिए कैसे तैयार करना है मैंने आप लोगों को मेरे को अच्छे से पता है. ओके, एंड मेंस में जो क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको बताने वाला हूँ, सो द मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन विल बी द सेम. ओके, सारे क्वेश्चन या 60-70% या 80% क्वेश्चन वही आएंगे जो हम लोग क्लास में करेंगे या कर चुके हैं. ओके, सो वही क्वेश्चन आने वाले हैं, बिकॉज द मेन्स पेपर इज वेरी प्रेडिक्टेबल, ब्रिट कर सकते हैं मेन्स पेपर को, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट. और आंसर एक्टिविटीज भी हम लोग कर चुके हैं, सो यू कैन इजिली क्रैक द मेन्स एग्जामिनेशन, डोंट वरी. ओके, एंड अब रही बात प्रीलिम्स की, प्रीलिम्स के बाद जो भी टाइम बचा हुआ है अभी, इनफैक्ट वी आर डूइंग, वी आर टर्निंग द एवरी स्टोन. ओके, हर जगह हम लोग हाथ पैर मार रहे हैं, हम लोग करंट अफेयर भी अच्छे से दोबारा से इस चीज़ को डील कर रहे हैं जो भी करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है, बिकॉज करंट अफेयर में एक्सपेक्टेड एज एक्सपेक्टेड कि आप एटलीस्ट 20 क्वेश्चन आएंगे एग्जाम, एटलीस्ट 20, मे बी 25. ओके, सो जिस तरह का ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, मे बी 15 क्वेश्चन आ जाए, बट यस एटलीस्ट 15 क्वेश्चन तो आएंगे डेफिनेटली. तो 50 से 25 क्वेश्चंस आएंगे, तो इसके अलावा काफी चीजें कर भी चुके हैं और रेगुलर क्लासेस भी कंप्लीट करते हैं, बट ये जो क्लासेस हम अभी ले रहे हैं इसमें से भी आप लोग देखना कि एटलीस्ट 10 क्वेश्चंस आपको सिर्फ इसी में दिखेंगे जो आप लोग एक मंथ की क्लासेस अभी जो आप ले रहे हो, एटलीस्ट 10 क्वेश्चन, मे बी इफ यू आर फॉर्चुनेट इनफ देन यू कैन मेक इट मोर देन दैट क्वेश्चंस. सो मेक श्योर दैट यू आर रीडिंग एवरीथिंग एंड योर पास्ट नोट्स, क्लास रेगुलर क्लास नोट्स कर चुके हैं, जो करंट फिर आप लोगों ने खुद बनाए नोट्स वो सभी पढ़ो आप लोग. ओके, which and everything is important. So anything you want to ask or suggest? No. Okay, then we'll meet tomorrow.